والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين علينا وعليهم أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم. وروى الإمام البخاري عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. والحمد لله رب العالمين. میرے محترم علماء کرام، اس مسجد کے امام محترم دامت برکاتہم، اور ابھی آپ کے سامنے قرآن پاک پڑھ رہے تھے قاری عقیل صاحب دامت برکاتہم، اور بھی بہت سے علماء کرام یہاں موجود ہیں. ویسے ہم اولپاڑ میں آئے ہیں، اور اولپاڑ ہمارا صورت کوئی دور دراز نہیں ہے. جب اولپاڑ میں آنا ہوتا ہے وہ الگ بات ہے کہ کبھی کبھی بلانے والے سال کے بعد بلاتے ہیں، لیکن جب بھی اولپاڑ آنا ہوتا ہے ایسا لگتا ہے اپنے گھر میں آ گیا ہوں. اور جب آدمی اپنے گھر میں آتا ہے تو جو بھی بات ہوگی میں کہوں گا، آپ ناراض تو نہیں ہوں گے؟ میں نہیں، کیونکہ بہت لمبے زمانے کے بعد بلاتے ہو تو پوچھنا پڑتا ہے. ہاں معاذ بھائی، اب معاذ بھائی میرے کو 24 گھنٹہ پہلے بولتا چائے پینے گھر پہ آؤ گے، تو جب کوئی اور بلاتا ہے تو چائے پینے گھر پہ کیسے آپ کیا ہوں گا؟ میں معاذ بھائی پہلے بلاتا تھا، لیکن ایک مرتبہ اس کے گھر میں میں کھانا بہت کھایا، کینسل ہو گیا میرا معاملہ. ہاں معاذ بھائی، اب بلانے پر اتنا نہیں کھاتا، اب بیمار ہو گیا میں. اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے. آمین بولو. آمین. آپ ہنستے ہیں، بہت اچھا لگتا ہے. اللہ سب کو ہنساتا رکھے. اللہ ہم سب کے غموں کو خوشی میں بدل دے. اللہ ہم سب کے سیئات کو حسنات میں بدل دے. اللہ ہمارے گھر سے لڑائی جھگڑے ختم کر کے چین اور سکون کی زندگی عطا فرمائے. بولو آمین. اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرمائے. اللہ ہمارے مرحومین مرحومات کی کروٹ کروٹ مغفرت فرمائے. اور اللہ ہم سب کو علماء کرام کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے ضروری 2-3 باتیں آپ کے سامنے کرنا، جس میں سب سے پہلی بات یہ کرنا کہ میرے پیاروں، اللہ کی طاقت کے آگے کوئی طاقت نہیں ہے. صحیح، اللہ کی قدرت کے آگے کوئی قدرت. یہاں اولپاڑ میں بارش ہوئی، ہوئی نا اولپاڑ میں. اس لیے بہت سارے اولپاڑ والے چاہتے کہ اسٹیج پروگرام ہونا چاہیے، مگر آج کسی کی ہمت نہیں اسٹیج پروگرام کی، کیونکہ باہر بارش ہوگی تو سنبھالے گا کون؟ اس لیے مسجد میں سب کو جمع کیا. جتنے جمع ہو گئے جمع ہو گئے، مگر اللہ کے گھر میں جمع کر دیا، کیونکہ یہ بارش کا موسم ہے. اور اللہ کی قدرت تو دیکھو، پانی آسمان سے آتا ہے. بولو پانی. ہاں اولپاڑ میں آیا، اللہ نے رحمت بنا دیا. بولو سبحان اللہ. یہی آسمان سے پانی کیرلا میں آیا، ہماچل میں آیا، اتراچل میں آیا، اللہ نے عذاب بنا دیا. پانی تو وہی ہے، وہی آسمان سے آنے والا اولپاڑ میں بھی پانی ہے، وہی پانی کیرلا میں بھی آسمان سے ہی اتر رہا ہے. اور ایسا نہیں کہ کوئی پہلے آسمان سے آتا ہو تو کوئی ساتویں آسمان سے آتا ہو، ایک ہی جگہ سے پانی آتا ہے. لیکن ایک جگہ آتا ہے تو اللہ رحمت بناتا ہے، ایک جگہ آتا ہے تو اللہ عذاب بناتا ہے. اللہ بتانا چاہتا مجھے کوئی روکنے والا نہیں، اللہ کہتا جو میں چاہوں گا کروں گا، مجھے کوئی روکنے والا نہیں. میرے پیاروں اولپاڑ والوں، میں پہلے بھی اولپاڑ آیا، آج بھی ہم سب جمع ہے، ایک ہی بات سمجھانا ہے کہ ایک ہوتا ہے ہم کسی کا مقابلہ کرتے ہیں جس کے مقابلہ کرنے کی ہمارے اندر طاقت ہوتی ہے. بھائی طاقت ہوتی ہے. آپ جب کسی سے مقابلہ کرو گے نا تو دیکھو گے کہ سامنے والے کے ساتھ میں کس طرح مقابلہ کروں گا اور میری طاقت کہاں تک ہے، اس کے بعد آپ مقابلہ کرو گے. بولو صحیح ہے نا؟ لیکن ہم سے بڑا بیوقوف کون ہوگا جو اللہ سے مقابلہ کرنے جاتا ہے؟ اللہ سے کرتے نا، اللہ سے مقابلہ کرتے کرتے. اگر اللہ سے مقابلہ نہ کرتے ہوتے تو فجر کی نماز قضا نہیں ہوتی. فجر کی نماز چھوڑنے والا زبان سے کچھ نہیں کہتا، زبان سے کچھ نہیں. ابھی سب کو بولو بھائی اللہ کا ڈر. ہاں اللہ کا
वोट डर, अल्लाह का वोट डर, अल्लाह का वोट डर। और फजर की नमाज कौन? अपना बाप पढ़ेगा, कौन पढ़ेगा? इसका मतलब ये झूठा है जो बोलता मैं अल्लाह से डरता, ये इसकी जबान कुछ है और दिल कुछ है। फजर की नमाज छोड़ने वाला जबान से कुछ नहीं कहता, उसका जमीर अंदर से कहता है अल्लाह माफ करे, वो अल्लाह से मुकाबला करता है। कभी कभी बाप भी बोलता है बेटा उठ उठ फजर की नमाज पढ़, हाँ मेरे को नहीं पढ़ना। कभी माँ कहती बेटा उठ जा ना फजर की नमाज पढ़ लेना, ना मेरे को नहीं पढ़ना। मुझे ये बताओ कि फजर की नमाज पढ़ना बाप का कानून है, माँ का कानून है, हमारी फैमिली का कानून है, हमारे समाज और सोसाइटी और कम्युनिटी का कानून है? ये कानून किसी का नहीं है, ये कानून है तो सिर्फ अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कानून। आप अपने अब्बा को कहते हो मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा, आपने बाप का दिल तोड़ा वो अलग बात है, माँ का दिल तोड़ा वो अलग बात है। लेकिन अफसोस है कि मदीने वाले के साथ भी हमने मजाक उड़ाया है। अल्लाह की ताकत की याद में फिर बोलो ना, कोई ताकत? इसीलिए अल्लाह तो ओपन चैलेंज करता, पहला पारा उठाओ, पहला पारा। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं मैंने चार चीजें बनाई है, तू बना के बताते हैं कितनी चीजें बनाई है। अल्लाह हमको कहता बना बहुत बहुत, हमारी होशियारी, हमारी दादागिरी, हमारी जबान, हमारे मुंह पे माँ बहन की खालियां, और रास्ते में चलता बाइक पर बैठता ऐसा लगता इससे बड़ा कोई हिम्मत वाला नहीं है। सही कह रहा हूं नहीं कह रहा हूं? और जहां कुछ हुआ मार डालूंगा, काट डालूंगा, इसको ऐसा कर दूंगा, उसका वैसा कर दूंगा। क्या अल्लाह ने तेरे को ठेकेदार बना के भेजा? अगर हिम्मत है तो मेरे प्यारो ये चार चीजों का जवाब दे दो ना, कौन से बारे में? मैंने बोलो ना कौन से बारे में? अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ज़ा फिराशा वस्समा बिनाअ व अनज़ल मिनस समाई माअ فأخرج به من الثمرات رزقا لكم। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे बंदे अगर तेरे में ताकत है तो जमीन को बिछोना बना दे। कोई उलपाट नहीं तो जमीन पैदा करे। एक प्लॉट के वास्ते लड़ते भाई भाई का खून कर देता है, वो जमीन काय का बनाएगा? है जमीन बनाने की ताकत है? अल्लाह का कसम जमीन बनाने की ताकत है, आसमान बनाने, आसमान बनाने की ताकत है? फिर अल्लाह कहता जमीन आसमान रहने दे, आसमान से जो पानी आता है उसके उतारने की ताकत है? अरे बोलो ताकत है। फिर अल्लाह कहता वो भी ताकत नहीं है, अरे खेतों में पैदावार को लाना, बागों में फल को लाना, बागों में फूल को लाना, ये ताकत है? कुछ भी नहीं है। तो फिर किस बात की होशियारी करना मेरे प्यारो? इसलिए मेरी पहली बात समझ लो, आपसे ये उलपाड़ वाले सब यकीन के साथ बोलेंगे अल्लाह के साथ कोई भी मुकाबला नहीं। साथ में बोलो अल्लाह के साथ कोई भी मुकाबला? हाँ मुकाबला उसके साथ करो जिसके साथ कर सकते हो। तुम्हारी ताकत देखो कि मैं अल्लाह के साथ मुकाबला कर सकता कि नहीं कर सकता। अरे ठीक है, हमने ओलपाड़ वाले का मुकाबला किया, हमने सूरत वाले का किया, हमने फला खानदान का किया, हमने फला महल्ले वाले का मुकाबला किया, क्योंकि वहां भी इंसान थे यहां भी इंसान थे, वहां भी इंसान की ताकत थी यहां भी इंसान की ताकत थी। अल्लाह के सामने हमारी कुछ चलेगी तो फिर फजर क्यों नहीं पड़ती? मैंने बोलो ना ईद के दिन मोड़ा ना, ईद के दिन, ईद के दिन है, ईद की नमाज पढ़ने आना। ओ नहा धो के आया, बल्कि जो नहीं आया होगा ना उसकी बीवी कहती जा जा बेशरम, कम से कम ईद की नमाज पढ़ने तो ना आ गए, ईद की नमाज पढ़ने आ गए सब लोग। अच्छा मेरे को ये बताओ ईद की नमाज वाजिब? ईद की नमाज यानी दूसरे नंबर की, और फजर की नमाज पढ़ वो पहले नंबर की। कितना बड़ा वो पढ़ का पावला होगा जो वाजिब करने आया और फजर छोड़ दिया। जो पहला स्टेज था फर्ज वो, और जो दूसरा नंबर वाजिब, ये तो कैसा हुआ मालूम? मौलाना शर्ट पहनना ने पैंट पहनना भूल गया। सही में उसको आप क्या बोलेंगे भाई? अगर कोई अभी शर्ट पहन के आ जावे और पैंट नहीं पहने, आप क्या बोलेंगे? यहाँ पे आवाज आई मौलाना ये तो पागल है, कोई कहता मौलाना इसको जिंदा भड़क गया है, कोई कहता मौलाना इसके साथ तो बात भी नहीं करने का, कोई कहता मौलाना ये तो बेशरम है। तो दुनिया के मामले में समझ में आता है कि शर्ट पहना और पैंट नहीं पहना वो दुनिया की नजर में पागल है। तो जो ईद के दिन ईद की नमाज पढ़े और फजर की नमाज रोज छोड़े वो कितना बड़ा पागल है।
काहे को अपने आप को पागलों में गिनवाते हो भाई। फिर बोलो अल्लाह की ताकत का कोई मुकाबला? आपको एक नबी का नाम लो आपका दिल हैरान हो जाएगा, हजरत सुलेमान। बोलो कौन? आवाज से बोलो ना हजरत। इनके पास जो पावर था ना वैसा पावर आज के सुपर पावर के पास भी नहीं थी। सब बादशाह इनके सामने जीरो। इनके सामने हजरत क्यों? इसमें हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम नबी थे और बादशाह भी थे। बोलो नबी थे और बादशाह भी थे। और कैसी बादशाहत अल्लाह ने अता फरमाई, इंसानों पे हुकूमत करे, जिन्नातों पे हुकूमत करे, चरिंदों पे हुकूमत करे, दरिंदों पे हुकूमत करे, परिंदों पे हुकूमत करे, कीड़े मकोड़ों पे हुकूमत करे, अरे समंदर में बहने वाली मछली पर हुकूमत करे, बल्कि हजरत सुलेमान अल्लाह की कसम वो नबी और वो बादशाह थे जो हवा पर भी हुकूमत करते थे। इस पर हुकूमत करते थे। अल्लाह ने फरमाया पारा नंबर 23, बोलो पारा नंबर। अल्लाह ने फरमाया फसखरना लहु रीह तजरी बिअम्रिही रुहा हैथु असाब। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरे पैगंबर सुलेमान को देखो, इंसानों पे हुकूमत करने वाले बोलो कौन है सुलेमान? जिन्नातों पे, दरिंदों पे, चरिंदों पे, परिंदों पे, समंदर की मछलियों पे, हवा पे। आपको मालूम है अगर सुलेमान के पास एक कार थी, कार समझते हो, हम शोरूम से गाड़ी लाते हैं ना, हमारी गाड़ी डब्बा। हजरत सुलेमान के पास तख्त था जिसको कहते तख्ते सुलेमानी। आपको मालूम है हमारी कैसी छोटी सी कार थी मारुति की, वो भी वैसे ही हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख्त बोलो बाहर से बिल्कुल छोटा नजर आए, लेकिन हजरत सुलेमान अपने पूरे लश्कर को लेकर अंदर जाए भाई हमारी मारुति कार में कितने बैठेंगे? चार पांच छठा सातवां बैठे। और कोई अगर मोटा तगड़ा हमारा कार्य अखिल कर गया ऐसा कोई बैठे तो टायर पंचर हो जाए। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के पास इतनी छोटी सी गाड़ी है तख्ते सुलेमानी, लेकिन हजरत सुलेमान अपने पूरे लश्कर को कहे चलो अंदर चलो, और अंदर जावे तो एक कमरा, दूसरा कमरा, तीसरा कमरा, चौथा कमरा। अरे तफसीर की किताबों में लिखा कि तख्ते सुलेमानी बाहर से छोटा नजर आए और अंदर 1000 कमरे नजर आए। क्योंकि ये बनाने वाला कौन था? कोई कंपनी नहीं थी, बनाने वाला कौन था? और आपको मालूम है हजरत सुलेमान उसमें जाके बैठते थे, कोई टेंशन था? स्टेरिंग, गेयर बॉक्स, डीजल, पेट्रोल, सीएनजी, कोई टेंशन नहीं। अगर सुलेमान जाकर बैठे, एक फरिश्ता आवे, कहाँ जाना है? कहेंगे मशरिक में हो, मगरिब में जाना है। जैसे कोई बोले ओलपाड़ में हो, अमेरिका जाना है। तो वो फरिश्ता क्या है? सो जा। अगर सुलेमान आराम से तख्त से सोए, थोड़ी देर में फरिश्ता उठो, अगर सुलेमान क्या हुआ? आ गए मेरे दोस्तों, चंद मिनटों के अंदर मशरिक से लेकर मगरिब तक पार हो जाते थे। 22वें पारे में, कौन से पारे में? खल्ला ने फरमाया वली सुलेमान रीह वुदूहा शर्र रवाहुहा शर्र। मशरिक से मगरिब तक पार हो जाते थे। एक मर्तबा यही नबी, बोलो कौन? किस पे हुकूमत करे? यानी पहले से सब बोलो ना, किस पे? इंसानों का। और ओलपाड़ में जिन्ना थे, सही बोले है? अब तुम खुद ही जिन्ना थे, सब दिखता क्या जिन्ना थे क्या नहीं है? तुम लोगों को जिन्नातों से डर लगता है? बाहर पर यूँ आस्तीन चढ़ा के चले, मेरे सामने एक दो आदमी लड़ते थे, वो आस्तीन चढ़ा के क्या माँ बहन की गाली दे, एक एक गाली 5-5 किलो की थी, ऐसी भारी भारी गाली देवे। मैं तो उस वक्त गया तो मुझे कहते काली साहब बीच में नहीं आने का। मैंने कहा भाई छोड़ देना, माफ कर देना। जब मैं साइड पे हट गया ना, मैंने कहा इधर रख देना, मैंने कहा मैं तावीज वाला बाबा हूँ, मैं तावीज का काम करता हूँ। तो मेरे को कहते हाँ तो मैं क्या करूँ? मैंने कहा ओ तेरी आज हिम्मत देख के मैं कुर्बान हो गया भाई, क्या गालियाँ देता भाई वजन वाली। तो कहा लेकिन मेरे को क्या करना? मैंने कहा रात को 2 बजे तक कब्रिस्तान में जाके मेरा एक काम करने का है। तो वहाँ सब लोग कहते हाँ बोल साहब, कोई वादा नहीं मैं जाऊंगा। आधे घंटे के बाद मेरे घर में आया मौला नेक्स्ट। मैंने कहा क्यों? तू तो अभी इतना बहुत बोलता था, कैसी कैसी गालियां देता था, कैसा कैसा मारने की धमकी देता था। पर वो बात बराबर है, वहां तो मामा ने मेरे को नहीं मालूम था गुजरात वाले मामा बोलते,
मेरे को तो एक दिन अचानक मेरे को किसी ने कहा मौलाना वाह मामा मेरे घर में मामा मेरे मैंने कहा भाई मामा है तो खाना खिला तो कहता मौलाना समझते नहीं मामा यानी जिन्ना तो मैंने कहा वो मामा तू भांजा मेरे को काहे को बीच में लाता तो कहते हैं ये सिर्फ खाली ऊपर से होशियारी है बाकी अभी चलते हुए पीछे से जोर से हवा भी चले क्या होता कि नहीं होता। हाँ इतना बड़ा जवान लड़का 20 साल का 25 साल का उसको बोलो घर में कमरे में अकेला सो पूरा घर बाहर जा रहा ना मेरे दोस्त को रात में बुलाऊंगा मैं क्यों मेरे दोस्त को जो जिन्ना उसे डरता है वो अल्लाह से नहीं डरता। जिन्ना सबका डर तो बहुत अच्छी है। एक आदमी को सिगरेट पीने का था क्या पीने का था मास्टर अब वो कहाँ पिए यहाँ पे आया तो देखा बयान चल रहा है यहाँ तो पीना बराबर नहीं वो पीछे की तरफ गया अरे वहां भी लोग बैठे यहाँ तो सोचा कि रात के 12 बजे सब जगह उलपाड़ में लोग मेरे को सिगरेट पीना और छुप के पीना कहाँ पियो ख्याल आया कब्रस्तान में पीने का वहां कोई आएगा नहीं। अब रात को 12 बजे भाई कब्रस्तान का दरवाजा खोला एक कोने में गया लाइटर वाइटर लिया वो एक दम मारा उसने एक दम मारा दूसरा दम मारा वहां पीछे था कौन हाँ आपका मामा मेरा नहीं तो मामा था आपने उसे जोर से आवाज किया ए अब उसकी जिन्ना की आवाज भी कैसी खतरनाक होगी तो इसने यूं इसकी हिम्मत तो नहीं यूं करके देखा देखा तो लंबे लंबे पाव लंबा लंबा हाथ समझ गया जिन्ना से सिगरेट हाथ में थी ना फेंका पाँव के नीचे मसल दिया उसको और एक छोटी मोटी कब्र थी वहां खड़ा हो गया अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन रहमान रहीम मालिकों में एक साथ में पड़ गया भाई। तो जिन्ना पीछे से पूछा ए क्या करता फातिया पढ़ता फातिया पढ़ता फातिया एक तो आंखों में से आंसू गिर गए फातिया वो क्या किस पे फातिया पढ़ता है मेरे अब्बा की कब्र है ना उससे फातिया पढ़ता हूँ। वो जिन्नात ने गुस्से में पीछे से पकड़ा कहा तेरे बाप की कब्र नहीं है वो तो छोटे बच्चे की कब्र है कहा तेरे को नहीं मालूम मेरा बाप बचपन में ही मर गया था। डर के मारे आदमी क्या क्या बोलता है भाई यहाँ भी ऐसे बैठे किसी की हिम्मत जिन्नात के सामने कुछ नहीं चल रहा भाई। और एक बात है जो अल्लाह से डरता वो किसी से नहीं डरता और जो अल्लाह से नहीं डरता उसको सारी मखलूक डराती है। तो खैर हज़रत सुलेमान की बात चल रही थी एक बार फिर बोलो ना हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बोलो इंसानों पर हुकूमत करने वाले कौन है सुलेमान जिन्नातों पे हुकूमत करने वाले कौन है सुलेमान चरिंदे दरिंदे परिंदे पर हुकूमत करने वाले कौन है सुलेमान हवाओं पर हुकूमत करने वाले कौन है सुलेमान समंदर की मखलूक पर हुकूमत करने वाले कौन। एक दिन हज़रत सुलेमान ने भाई नबी थे ना नबी एक दुआ मांगी अल्लाह मेरे को बड़ी दावत करने का है क्या करने का अल्लाह ने कहा करो मैं अल्लाह को सम्मान दो अल्लाह ने कहा करो कहानी अल्लाह बहुत बड़ी दावत अल्लाह ने कहा बहुत बड़ी करो तुम तो बादशाह हो नबी हो करो दावत करो। हज़रत सुलेमान ने रोते रोते कहा ना बड़ी दावत नहीं बहुत बड़ी दावत करना यानी ऐसी दावत करना है कि इस वक्त जमीन पर जितने इंसान है जमीन पर जितने जिन्नात है जमीन पर जितने परिंदे हैं जमीन पर जितने दरिंदे और चरिंदे हैं समंदर में जितनी मछलियां हैं मैं सबको एक ही वक्त में दावत करना चाहता हूँ ताकि कयामत में मैं कहूंगा अल्लाह में वो नबी था जिसने एक वक्त में पूरी दुनिया के रहने वालों को खाना खिलाया। अब ये दावत तो बहुत मुश्किल है ना अपन 5,000 की करो तो परेशानी हो जाती है ये तो सबको। और बाकायदा अगर सुलेमान ने अल्लाह को कहा इंसानों का सेक्शन अलग होगा उनका दस्तरखान अलग लगेगा जिन्नातों का लगेगा चरिंदों का लगेगा दरिंदों का लगेगा परिंदों का लगेगा समंदर वालों का लगेगा अरे सबका दस्तरखान लगेगा लेकिन अल्लाह एक दावत मुझे करने दे ऐसी ताकि कयामत में सारे नबियों के बीच में कहूंगा मैं सुलेमान वो अल्लाह का नबी हूँ जिसने एक वक्त में सारी दुनिया में रहने वालों को अल्लाह ने कहा सुलेमान ये तुम्हारे बस का नहीं है सिर्फ अल्लाह का काम है। अल्लाह ने कहा ये मेरा काम है तुम्हारा काम और सच बताओ ना अल्लाह सबको खिलाता है कि नहीं खिलाता। हाँ सबको खिलाता है गरीब को भी अमीर को भी कंजूस को भी सखी को भी बल्कि अल्लाह वो अल्लाह है जो अपनों को भी खिलाता है गैरों को भी खिलाता है। तो अल्लाह ने कहा ये काम तुम्हारा बोलो अगर सुलेमान बहुत रोए अल्लाह एक दावत करने थी मैं ऐसी अल्लाह ने कहा जाओ कोशिश करो हो जावे तो बहुत अच्छा जाओ कोशिश करो। तो हज़रत सुलेमान आ गए वापस और सबको जमा कर दिया
बड़े बड़े इंसानों को, बड़े बड़े जिन्नातों को जमा किया और कहा तैयारी करो तैयारी करो, बड़ी बड़ी डेगे चढ़ाओ। सबने कहा अल्लाह के नबी करना क्या है? कहा एक ही वक्त में 6 महीने का मौका है, 6 महीने में इतना खाना बनाओ, इतना खाना बनाओ, इतना खाना बनाओ कि 6 महीने के बाद जो मेरा दस्तरखान लगेगा वो दस्तरखान पर इंसान जिन्नात चरिंदे दरिंदे परिंदे सब आकर खाएंगे। और हजरत सुलेमान ने दुआ भी मांगी, अल्लाह खाना को खराब मत कर देना, क्योंकि वो जमाने में रेफ्रिजरेटर थोड़ी थे, फ्रिज थोड़ी थे, और इतना बड़ा फ्रिज लावे भी कौन। क्योंकि हजरत सुलेमान ने जो बर्तन लाए ना, बर्तन कहते एक एक बर्तन एक एक हौज के बराबर होता था, और जो डेग चढ़ाई ना, डेग चढ़ाई एक एक डेग एक एक पहाड़ के बराबर होती थी। ये कुरान में लिखा है, कुरान में 22वां पारा। बोलो कौन सा पारा? कहा तो जो बर्तन थे ना, बड़े बड़े बर्तन भगोने, वो किसकी तरह थे? हौज। ये हमारे मस्जिद का हौज नहीं, बड़े बड़े हौज की तरह थे। और जो डेग थी वो किसी थी? पहाड़ों की तरह थी। खल्ला ने फरमाया या मलूना लहु मा यशा मिन महारीब व तमाथील व जिफानिल कल जवाब व कुदूर रासियात। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने बड़ी बड़ी देगे पहाड़ों के बराबर तैयार कर दी, बड़े बड़े भगोने हौज के बराबर तैयार कर दिए। हजरत सुलेमान ने ये खाना बनाने की तैयारी शुरू करवा दी, अल्लाह से कह दिया खाने को बिगड़ने न देना। कितने महीने तैयारी की? और अकेले सुलेमान नहीं, इंसान जिन्ना सब काम में लगे हुए। अब दस्तरखान बिछाने का, वो जमाने में भी दस्तरखान बिछाने का रिवाज था। 6 महीने तक एक जिन्नातों की टीम ने दस्तरखान बिछाने का काम शुरू कर दिया। कहां से कहां तक दस्तरखान बिछाए गए। अब जब सब तैयारी हो गई फाइनल, आज पहला दिन है, अब सबको दावत। हजरत सुलेमान थोड़ी देर बैठे, कहा सबको दावत देना पहले किसको बुला। तो हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा ऐसा कर ले पहले एक मछली को बुला ले। किसको? मछली। अरे उल्पड़ा वाले मछली समझते, आपके यहाँ तो लोग मछली लेने आते हैं। तो कहा एक मछली को। सबने कहा क्यों? कहा नहीं, मछली को बुलाओ ताकि वो आके शुरुआत करे, क्योंकि मछली समंदर में रहती है और खाना बाहर है। पहले एक मछली को बुलाओ ताकि पता चले कि अल्लाह ने पूरा इंतजाम किया है कि मछली समंदर में भी जीती है और अल्लाह का फैसला है कि आज समंदर के बाहर भी जीने वाला। तो चलो मछली को बुलाओ। और अगर सुलेमान ने कहा मैं जरा अपने महल में जाता हूँ, गुसल वुसल कर लेता, पूरी तैयारी कर लेता, जैसा मछली का खाना खत्म हो गए कि मुझे बुलाना, फिर एक ही वक्त में आवाज देंगे, इंसान भी आएंगे, वो अपने सेक्शन में बैठेंगे, जिन्नात अपनी जगह पर बैठेंगे, चरिंदे अपनी जगह, दरिंदे अपनी जगह, परिंदे अपनी जगह, कोई किसी को छेड़ेगा नहीं। और सुलेमान कहते एक ही वक्त में जमीन पे रहने वाला हर एक मेरे दस्तरखान पे खाना। चलो हजरत सुलेमान तो चले गए महल में, और खाने के लिए किसको बुलाया? वो मछली समंदर से बाहर निकली, अल्लाह ने कहा तुझे समंदर में मैंने जीता रखा, तुझे खुशकी पर भी मैं जान अता करूंगा। वो समंदर में से मछली बाहर, खाना। बोलो खाना? मछली थी, खाना। अब हजरत सुलेमान ने कह दिया था इसका खाना खत्म हो रहा है, मेरे को 2 घंटे 4 घंटे 8 घंटे 12 घंटे कोई बुला नहीं आ रहा है। हजरत सुलेमान बादशाह थे, 12 घंटे के बाद तो गुस्से में आए। अब बाहर निकल कर कहा है सब मर गए, कहा है कोई तो मेरे को बुलाने आओ। तो कुछ जिन्नात आए, कहा कैसे बुलाने आ? कहा क्यों? कहा आपने कहा था मछली खा ले फिर बुलाने आना, उसका खाना खत्म ही नहीं हो रहा है, वो खा रही है। कहा सुलेमान ने कहा 12 घंटे से खा रही है? कहा खा रही है। कहा सुलेमान ने कहा कितना खाई? सब खा गई, थोड़ा बहुत बचा है। ओह बताओ गुस्सा आएगा कि नहीं? अगर 6 महीने से तैयारी कर रहे हैं, एक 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 पहाड़ के बराबर बनाइए, एक एक भगोना कहाँ वो हौज के बराबर बनाया है, और कितनों का खाना बनाया है, इंसानों का अलग बनाया, जिन्नातों का अलग बनाया, चरिंदे दरिंदे परिंदे का अलग बनाया, ये मछली सबका खाना खा रही है। हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बड़ा गुस्सा आया, उस जमाने में जो भी तलवार होती थी या बड़ी लकड़ी होती थी लेकर निकले, कहा वो मछली का टुकड़े टुकड़े कर दो, 6 महीने का प्रोग्राम पानी में, 6 महीने का मैंने प्रोग्राम बनाया, इतना बड़ा दस्तरखान बिछाया, सबका सब पानी में हो गया। बस वो डंडा लेके निकले, अगर सुलेमान कहाँ है वो मछली, कहाँ है, उसके टुकड़े टुकड़े कर दो। गए करीब गए तो सबने का खाना खत्म हो गया, और मछली मांग रही है और मांग रही है। अब तो गुस्सा और बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? बस जो करीब गए और डंडा उठा के मारने वाले थे कि वो मछली की जबान तो समझते थे, मछली ने कहा अल्लाह के नबी क्या कर रहे हो? का क्या कर रहे हो बेशरम? हजरत सुलेमान ने कहा मछली को बेशरम, हाँ ये क्या?
सबका खाना खा दे, हमारी 6 महीने की तैयारी ये दस्तरखान बिछाया किसके वास्ते, और सबका खाना खा गई तू, इंसान जिन्ना चरिंदे दरिंदे परिंदे सबका खाना खा गई, मैं सबको क्या मुंह बताऊंगा। और ये कहकर कहा कि कितना बड़ा तेरा पेट है, फिर मांगने के लिए गए। मछली ने कहा, ए अल्लाह के नबी, मेरा अल्लाह मुझको कितने जमाने से खिलाता है, कभी मारा नहीं, कभी मारा नहीं। जब भी मुझे भूख लगती है मैं समंदर के अंदर आसमान की तरफ देखती हूँ, अल्लाह खाना भेज देता, मेरे को कभी मारा नहीं अल्लाह ने, इतने जमाने से मैं अल्लाह खिलाता, एक बार भी मारा नहीं। तुमने जिंदगी में एक बार दावत दी उसने मारने के वास्ते आ गए, मैं तो मेहमान हूँ। मछली कहती, मैं तो मेहमान हूँ, कोई मेहमान को इस तरह डंडे से मारने के लिए आता? तुमने जिंदगी में एक बार खाना खिलाया उसने तुमसे रहा नहीं किया, डंडा लेके मारने आए, वो अल्लाह जिंदगी भर से खिलाता है और मालूम नहीं कब तक खिलाएगा। कभी मुझे मारने की धमकी नहीं देता, कभी मुझे धक्का नहीं देता, कभी मुझे डराता धमकाता नहीं। आपने एक मर्तबा में इतना धमकाया, मेरे टुकड़े करने के लिए आते। और मछली ने कहा, जाओ नहीं खाना मेरे को, और यूं करती हुई कहा चली गई समंदर में। हज़रत सुलेमान वापस अपने महल में आए, जो उनकी इबादत का कमरा था ना, वहां गए और ठाड़ से सीधे जमीन पे गिर पड़े, बहुत रोए, रोते रोते कहा, अल्लाह मैं समझ गया तेरी ताकत के आगे कोई ताकत नहीं, अल्लाह तेरी कुदरत के आगे कोई कुदरत नहीं, तू ही वो है जो सबको खिला सकता, बाकी हमारे बस में नहीं कि सबको खिला ले। वे मेरे प्यारो, इतने बड़े बादशाह अल्लाह के सामने झुक गए। और उड़पाड़ का जवान फजर में अल्लाह के सामने झुकने को तैयार नहीं है। इतने बड़े बादशाह हजरत सुलेमान, जो नबी भी है बादशाह भी है, हजारों में हुकूमत करते हैं, आज सजदा करके बता दिया, अल्लाह अल्लाह जहां हमारी ताकत खत्म होती है वहां तेरी कुदरत शुरू हो जाती है, अल्लाह हम नहीं कर सकते, अल्लाह आज से कभी नहीं कहूंगा कि मेरे को सबको खाना खिलाना। और दस्तरखान भी उठा दिया, सारी देखे तो खत्म हो गई, सारे भगोने खत्म हो गए। हजरत सुलेमान ने कहा, मैं समझता था कि मेरी बड़ी हुकूमत है, लेकिन अल्लाह ये जमीन वाली हुकूमत है और तू वो जो है सारे जहानों पे हुकूमत करने वाला है। तो मेरे उलपड़ वालों, हम तो वो अल्लाह का भी मुकाबला करते हैं। फजर मोबाइल छूटे तो फजर पड़े ना। मैं अभी वहां गया था मलावी, मलावी अफ्रीका के पास एक जगह है मलावी, वहां गया था। वहां मेरे को किसी ने कहा, मौना इंडिया गवर्नमेंट ने बहुत से कानून बनाए हैं, वो अलग बात है कि हम लोगों को समझ में नहीं आते कानून। और फिर उसी ने मेरे को कहा, हमारे जवानों को कहां से समझ में आएगा कि क्या कानून बना और क्या कानून नहीं बना। सुबह 11 बजे उठने वाले, रात को 2 बजे सोने वाले, इनको कानून से क्या मतलब है? ये हमारे जवान बेशरम, सुबह में 11 बजे उठेंगे और उठ के होशियारी तो ऐसी मारता जैसा उलपड़ का सरपंच है। उसके बाइक पे बैठने की स्टाइल, उसके बात करने की स्टाइल, उसके चेहरे की स्टाइल, हालांकि अंदर से खोखला बर्तन, बिल्कुल खोखला, न दीन न दुनिया। सही में ये जितने होशियारी मारते हैं ना, सिर्फ मैं उलपड़ की बात नहीं करता, ये हमारे गांव गांव देहात देहात शहर में जाओ, जितने ये जवान, अभी बकरा इतने होशियारी देखने की, रात को 11 बजे बकरा मंडी में, कितने बजे, 11 से 12, 1, 2, 3, 4, और जो बकरे पे हाथ रखेगा हाथ रखे ना बराबर नहीं, क्यों तेरा बाप का सही है, पूरी पूरा साल कोई काम नहीं किया, आज बकरे पे हाथ रख के समझ गया कितना गोशी के अंदर है। वो बेचारा बकरे वाला बोलता है कि कम से कम 30 किलो, ना भाई तू झूठ बोलता, तू कितना सच्चा भाई तू, यानी सिर्फ होशियारी मारने का आपने, अल्लाह ने इसके लिए पैदा किया हमको। बाल बनाते हैं मौलाना, बाल, सर के बाल, इधर के बाल भीख मांगते हैं, इधर के बाल गरीब हैं और पीछे तो ज़कात की जरूरत है, इधर नहीं इधर नहीं इधर, कुड़ुक मुर्गी का पर लटकाया, इधर उधर चले जा। और फिर क्या करेगा मालूम है, बताने के लिए कि मैंने स्टाइल में बाल कटाए ना, यो यो क्या है भाई, बालों में जुए पड़ गए, सच बोलो करते कि नहीं करते। और वो माँ बोलती है, वो भी कमबख्त कितनी खतरनाक है, वो माँ अपने 5-6 साल के बच्चे को हजाम के पास भेजती है, मेरे बेटे के स्टाइल में बाल काटना। एक बात समझ लो, ये जो बाल की स्टाइल है ना, इधर नहीं इधर नहीं इधर नहीं, सिर्फ बीच में, हाँ ये जो बाल की स्टाइल है ना, लोग कहते कि अभी की स्टाइल है, अभी की नहीं है।
बुखारी शरीफ में हमारे नबी ने 1400 साल पहले इस बाल के बारे में खबर दी और ये कहा है हमारे नबी ने कि एक जमाना आएगा ऐसे बाल रखने वाले मिलेंगे और जो रखे उसे कह देना 24 घंटे अल्लाह की लानत तेरे सर के ऊपर उतरती है। हमारा 6 साल के बच्चे के सर पे लानत उतरती है, 6 साल का बच्चा मासूम है, उसमें क्या लानत उतरेगी? कसम परवरदिगार की उसकी माँ पे लानत उतरती होगी, उसके बाप पे लानत उतरती होगी। क्या बाल बनाते है भाई, आज आ जाओ ना एक बात पे आ जाओ, अल्लाह के सामने मुकाबला नहीं करोगे? और मैं तो कहता हूँ करने का मुकाबला किसी को करना है अल्लाह के सामने? मैंने बोलो ना करना है, करना है तो करो, अल्लाह के साथ में ये मुकाबला करो, मैं बीमार नहीं बनूंगा। है किसी में हिम्मत है कि बीमार नहीं बने? है हिम्मत है? है थोड़ा बहुत बुखार आया, बदन थकता है, डॉक्टर के पास जाओ, डॉक्टर भी बड़ा होशियार, सीधा लिख दिया डेंगू, हाँ चला हॉस्पिटल में बोतल चढ़ा रहा है, हाँ फजर पड़ने नहीं आता था, ये बोतल लटका के काहे को बैठा है? कर यहाँ मुकाबला कर, बोतल उठा के फेंक दे और बोल मैं बीमार नहीं बनूंगा। कैसी बीमारी तो कैसी आती, समझ में भी नहीं आता कैसे आती। हाँ ये गुटके खाते, गुटके बीड़ी सिगरेट तंबाकू खाते ना, गुटके खाते ना, और पढ़ वालों आप लोग तो वैसे भी माशाल्लाह कितने खूबसूरत जवान है माशाल्लाह। गुटके खाने की भी स्टाइल होती है, शुरू शुरू में जो गुटका खाएगा ना अपने 2-4 दोस्तों के साथ में लंबी लंबी पहले तो छोड़ता होगा, फिर उसके बाद में यूं पूरी का खोलेगा टर करके, अभी युवा खा जाएगा, बोले होता है नहीं, लेकिन फिर वो होशियारी ज्यादा दिन चलती नहीं है, जो होठ जो है ना होठ छोटे हो जाते हैं, छोटे कैसे हो जाते हैं, फिर कैसा खाएगा मालूम नहीं। एक हाथ से दरवाजा खोलेगा, दूसरे हाथ से अंदर जाएगा, और फिर एकदम और छोटे हो जाते हैं। अब डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर भी देखता बड़ा मुर्गा आया है, हालांकि डॉक्टर चेहरे से समझ गया कि इसको कैंसर है, लेकिन ना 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 ना, बायोप्सी कराओ, खून टेस्ट कराओ, पेशाब टेस्ट कराओ, स्कैनिंग कराओ, एक्सरे कराओ, बंबई के हॉस्पिटल में जाओ, और फिर टेबल पे इतनी बड़ी फाइल हो गई, 1,25,000 का बिल तैयार हो गया, फिर कहेगा सॉरी सॉरी यार आखिरी स्टेज कैंसर का आ गया है, 2-4 महीने का मेहमान है। अब वो भी रोता, माँ भी रोती। अब मेरे पिता जी के रूम पे आते, हाँ क्या कहते मालूम, मेरा बेटा तो बहुत जवान है मौलाना, कैंसर हो गया, कोई तावीज दे दो ना बच जावे। मैंने कहा अम्मा जान जब ठोसता था तब कहाँ गई थी, जब ठोसता था तब याद नहीं आई? मेरे प्यारो कसम खाकर कहता हूँ अल्लाह का मुकाबला नहीं कर सकते। आती है ना बीमारी, आती कि नहीं आती कोई रोक सकता? बल्कि मैं तो कहता हूँ अल्लाह से मुकाबला करना हो तो अल्लाह को बोलो मेरे को मरने का नहीं है। ये बताओ उलपड़ वालों मरेंगे कि नहीं मरेंगे? मैंने बहुत धीरे धीरे बोलते हो ना, बोलो ना मरेंगे कि नहीं मरेंगे? मैं भी मरूंगा। आज जैसा ऐलान हुआ ना कारी अहमद अली का बयान होगा, एक दिन ये ऐलान 101 तक आएगा कि कारी अहमद अली का इंतकाल हो गया। सबका अल्लाह ने फरमाया وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते मेरा बंदा जब तेरा आखिरी वक्त आएगा, अल्लाह खुद कहता डॉक्टरों को बुला ले, हकीमों को बुला ले, तबीबों को बुला ले, वहीदों को बुला ले, अल्लाह कहता तावीज वाले बाबाओं को बुला ले, अल्लाह कहता सबकी ताकत तुझे बचाने की होगी और मेरा फैसला मारने का होगा, सबकी ताकत पीछे होगी। अल्लाह का फैसला, चले गए हमारे घर के बड़े बूढ़े, चले गए ना, कितने एक्सीडेंट में चले गए, रोक सका कोई? और ये करने वाला कौन है? इसलिए मेरे दोस्तों एक समझो भिखारी, भीख मांगता हूँ आपसे, डरो अल्लाह से डरो, पढ़ो फजर की नमाज पढ़ो, वरना उसका कोड़ा जब चलेगा ना तो बचाने वाला कोई नहीं होगा, कोई नहीं होगा। ये अजमेर वाले बाबा है ना, कौन? खाजा, हजरत खाजा मोइनुद्दीन, हाँ गए ना अजमेर, गए ना करके काय को बैठे हो? गए तो हाँ बोलो, नहीं गए तो ना बोलो, गए ना? मैं भी गया, कोई ऑब्जेक्शन तो नहीं ना आपको? गया हूँ अजमेर गया, मैं गया हजरत खाजा के मजार मुबारक पर गया, सबसे पहले दुआ मांगा अल्लाह इनके दिल में जो मारिफत अता फरमाए उसका एक हिस्सा ये नालायक को भी अता फरमा दे। हाँ
हम तो बोलो ना, हम तो बाहर निकल के भी बोलते ना, खाजा का दामन, बोलो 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 बोलो, अच्छा लगता खाजा का दामन, इतना धीरे से बोलेंगे, बोलो ना सर, आप बोले बाहर कैसा चिल्लाते हो, खाजा का दामन नहीं छोड़ेंगे। मैंने एक मतलब आवाज सुनी, बहुत खुश हुआ, मैंने भी चिल्ला के शुरू किया भाई, मुस्तफा का दामन बोलो नहीं छोड़ेंगे, हाँ का दामन नहीं छोड़ेंगे, राजा अजमेर वाले बाबा का दामन नहीं छोड़ेंगे। अरे हम तो कहते हैं कि दामन नहीं छोड़ेंगे, मगर वो लोग कहते हैं कि दामन नहीं छोड़ेंगे। सवाल होता है पकड़ा सबका, भाई ये पकड़ा, अब मैं बोलूंगा पकड़ के, हाँ माइक नहीं छोड़ूंगा, माइक नहीं छोड़ूंगा, सही बोल रहा हूँ क्योंकि पकड़ा, नहीं समझे आप लोग, हम लोग खाजा का दामन बोलो नहीं छोड़ेंगे, पकड़ा तब फजर की नमाज खाजा छोड़ देते, ये ढोंग ये ढोंग, मोहब्बत करते हो खाजा मोइनुद्दीन अजमेर वाले बाबा से, करते भाई या हाँ बोल या ना बोल, भाई कोई कोई मैं निकाह कबूल करवा रहा आपका, आज मैंने सुबह निकाह पढ़ा, आजकल की तो लड़कियां भी बहुत जबरदस्त, इतना खतरनाक बोले, हाँ मैंने कहा हमारे बड़े बूढ़े कहा शादी से पहले औरत देखने गए थे, और तो जब घूंघट उठा तब पता चला यही मॉडल चलाने का है, हाँ देखो बड़े बूढ़े कहता ये करके हंसते कि वो दुखी चले हम चले, बाकी आज के जमाने में तो लड़का लड़की को देखने जाता, और जाए से पूछो मौलाना जाए से, लड़का लड़की को देखने जाए वो जाए से, शादी की नीयत है तो जाना। एक मतलब एक लड़का गया लड़की को देखने, अब इतने सवाल पूछा कि वो लड़की ओलपाड़ की थी, थक गई। फिर आखिर में लड़का क्या पूछता है कि तू मान जो अपनी शादी थी जाए, वो विचार कर कि अगर अपनी शादी हो जाए तो तेरा बाप मेरे को कार देगा शोरूम से निकाल के। वो लड़की कहाँ की थी वास भाई, ऐसा कहाँ के मेरा बाप कार, अरे तू बोल मेरे बाप में ताकत है तेरे को प्लेन देगा प्लेन, लेकिन पहले तेरे बाप को पूछ एयरपोर्ट बनाने की ताकत है। इसलिए मेरे प्यारों, हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने एक जुमला फरमाया, बहुत प्यारा जुमला, जो आज केरला में हमको काम आता है, उत्तराचल में काम आता है, जहां जहां पानी आया तूफान आया काम आता है। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेर वाले बाबा ने फरमाया था, दुनिया के किसी भी कोने में अल्लाह का अजाब आए, अमेरिका में आए, रशिया में आए, केरला में आए, उत्तराखंड में आए, हिमाचल में आए, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती फरमा के चले गए, दुनिया के किसी भी कोने में अल्लाह का अजाब आए तू डर जा, तू होश में आ जा, इसलिए कि जो अल्लाह वहां भेज सकता वो अल्लाह यहां भी भेज सकता। ये है अल्लाह के वली का सेंटेंस, जो डंके की चोट पर निकला है कि तू होश में आ जा, जो अल्लाह वहां। और कितने लोग क्या कहते मालूम, मौना केरला में गुनाह करते होंगे, तो मैंने कहा क्यों अपन सब साफ हो गए, वहां नमाज छोड़ते होंगे तो यहां सब नमाजी बन गए, वहां जकात नहीं देते यहां सबने जकात देना शुरू कर दी, कितनों की जमीन हड़प करके बैठे, कितनों का दिल में अदावत लेके बैठे, हमारे दिल के अंदर हसद है, जलन है, कीना है, कपट है, बुग्ज है, लोगों की नफरत है, जबान पे गीबत है, अरे दारू पीते हैं, जुआ खेलते हैं, सिगरेट पीते, बीड़ी पीते, माँ को मारते, बाप को घर से निकालते, वो तो शुक्र मानो उसका क्या आजाब का रुख वहां फेर दिया, वरना चाहता तो यही पे सबको बर्बाद कर देता। इसलिए अजमेर वाले बाबा की पूरी जिंदगी पढ़ो, बहुत सारी बातें आपको मिलेगी, बहुत पते पते की बातें मिलेगी, सिर्फ अजमेर जाके आ जाना, हाँ वो भी वीडियो कोच बस में जाना, पिक्चर देखते देखते जाना, नमाज छोड़ते छोड़ते जाना, तो वहां खाजा के दरबार में खड़े होके नाला कमबख्त क्या बोलता होगा, कि जिन्होंने कभी नमाज ना छोड़ी उनको मिलने के लिए ये पांचों नमाजें छोड़ के आया है। चलो फिर भी रहने दो भाई, खाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से मोहब्बत तो करते होंगे ना आपको, भाई अजमेर वाले बाबा का नाम आता है तो इज्जत तो आती कि नहीं आती दिल में, नहीं नहीं हाँ बोलो ना मोहब्बत करते हो, नहीं बोलते उन पढ़ वाले भाई क्या प्रॉब्लम है, क्यों बोलते नहीं मोहब्बत करते हो ना भाई, राजीव तू तो आराम से बैठा बोल तो तेरे को कुर्सी दे दूँ यार से, इधर आके बैठना भाई मेरे पास, सामने आके बैठना मेरा दोस्त मेरा प्यारा,
ये तो ऐसा बेटा मेरे को लगा मैं नीचे बैठ जाऊँ तेरे को कुर्सी दे दो। अरे बोलो ना भाई ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से मोहब्बत करते हो? आवाज नहीं आ रही आपकी, अभी भी आवाज नहीं है, सब टेंशन में के जोर से हाँ बोले ना ये बॉम्ब फोड़ेगा। इसी टेंशन में बेचारे हाँ भी नहीं बोलते भाई। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती उनके अब्बा का नाम मालूम? नहीं नहीं हाँ या ना फटाफट बोलो। नहीं मेरे प्यार दादा का नाम बोल दो। चलो अभी सुनता होगा मौलाना भी पावली है, बाप का नहीं मालूम दादा का पूछ रहा, नहीं मालूम ना अब्बा का नाम नहीं मालूम ना, तो जिससे मोहब्बत करते हो उसका तो सब कुछ मालूम होना चाहिए। मोबाइल का पूरा नेटवर्क मालूम है, मोबाइल के अंदर क्या क्या स्कीम आती है वो मालूम है, मोबाइल का व्हाट्सएप कैसा वो मालूम है, मोबाइल का फेसबुक कैसा वो मालूम है, मोबाइल का स्टेटस क्या है वो मालूम है, मोबाइल के लिए वाईफाई की क्या जरूरत पड़ती है वो हमको मालूम है, मोबाइल कौन से रेंज में आता कौन से रेंज में नहीं आता वो हमको मालूम है, नया मोबाइल कौन सा लॉन्च हुआ वो हमको मालूम है। अरे मोबाइल से मोहब्बत हो गई तो मोबाइल का ए टू जेड मालूम हो गया। अब खाजा अजमेर वाले बाबा से ऐसी झूठी मोहब्बत के बाप का नाम भी नहीं मालूम? चलो सुन लो मेरी जबान सुनो, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के अब्बा का नाम ख्वाजा गयासुद्दीन। अब तो बोलो ख्वाजा, दादा का नाम ख्वाजा सैयद अहमद हुसैन। बोलो ख्वाजा सैयद अहमद, पूरा सुन लो अजमेर वाले बाबा, बोलो नाम क्या है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। उनके अब्बा का नाम ख्वाजा गयासुद्दीन। उनके अब्बा का नाम ख्वाजा सैयद अहमद हुसैन। उनके अब्बा का नाम ख्वाजा सैयद मोहम्मद ताहिर। उनके अब्बा का नाम ख्वाजा मोहम्मद अजीजी। उनके अब्बा का नाम ख्वाजा सैयद मोहम्मद हाशिम। उनके अब्बा का नाम इमाम अस्करी। उनके अब्बा का नाम इमाम अबकरी। उनके अब्बा का नाम इमाम महदी। उनके अब्बा का नाम इमाम तकी। उनके अब्बा का नाम इमाम अली। उनके अब्बा का नाम इमाम नकी। उनके अब्बा का नाम इमाम मूसा काजिम। उनके अब्बा का नाम इमाम मूसा रिजा। उनके अब्बा का नाम इमाम जाफर। उनके अब्बा का नाम इमाम सादिक। उनके अब्बा का नाम इमाम मोहम्मद बाकिर। उनके अब्बा का नाम इमाम जैनुल आबिदीन। और उनके अब्बा शहीद करबला हजरत हुसैन रजी अल्लाह तआला। ये है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती संजरी रहमतुल्लाह अलैह। खैर मैंने तो उनका जुमला पेश किया, फिर मैं वही बात पे आ जाता हूँ। मेरी पहली बात खत्म हो जाने दो ताकि एक बात बिल्कुल दिल में बिठा लो, आज से अल्लाह का मुकाबला कोई नहीं करेगा। हाँ दिल साफ करोगे इंशाअल्लाह। मेरे दोस्तों अल्लाह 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 की बड़ाई से बढ़कर किसी की बड़ाई आपको मालूम है? एक मरतबा कुछ यहूदी आए, कुछ यहूदी किसके पास आए? हमारे आका बोलते जाओ ताजदार मदीना मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। और कुछ यहूदी आए हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और आकर कहा हाँ आप नबी है? अल्लाह के रसूल ने फरमाया हाँ मैं नबी हूँ। कहा आप सब बातें बताते हो? हाँ अल्लाह जो बताता वो मैं बता देता हूँ। तो कहा तीन सवाल पूछने आए। कितने सवाल पूछने आए? तीन। हमारे नबी ने कहा पूछो। उन्होंने पहला सवाल ये पूछा, बोलो पहला सवाल ये पूछा, अस्हाबे कहफ कौन है? यानी कुछ जवान किसी जमाने में तौहीद का डंका बुलंद किया था, अल्लाह ने उनको 100 साल सुलाया था, फिर अल्लाह ने उनको जिंदा किया था, उसको कहते हैं अस्हाबे कहफ। क्या कहते हैं? अस्हाबे। तो यहूदियों ने कहा बताओ अस्हाबे कहफ कौन थे। कहा दूसरा सवाल, एक बादशाह आया है ज़ुल्करनैन, जिसको हम अंग्रेजी में कहते हैं एलेक्जेंडर, वो बादशाह कौन है? और तीसरा सवाल पूछा कि इंसान के अंदर जो रूह होती है रूह वो क्या चीज है? कितने सवाल पूछे यहूदियों ने? तीन। नंबर एक अस्हाबे कहफ कौन, नंबर दो ज़ुल्करनैन ये बादशाह कौन है, और नंबर तीन बदन में जो रूह होती है वो क्या है? हमारे नबी ने कहा कल आ जाओ जवाब दे दूंगा, 24 घंटे के बाद आओ जवाब दे दूंगा। अल्लाह नाराज हो गए, अल्लाह नाराज हो गए। क्यों मेरे नबी ने ये क्यों नहीं कहा कि कल जवाब दूंगा अल्लाह बताएगा तो जवाब दूंगा? हमारे नबी ने सिर्फ इतना कहा कल में जवाब आ गए, 24 घंटे के बाद सब आ गए, वहां से तो जवाब आया ही नहीं। हमारे नबी ने कहा कल कल आना। आए दूसरे दिन आ गए, बोलो जवाब आया नहीं? मजाक उड़ाने लगे, रोज बुलाते हमको, जवाब तो आया नहीं है, जवाब तो आता नहीं है।
और कहते मैं नबी हूँ, मैं पैगंबर हूँ। दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, 14 दिन गुजर गए। हमारे नबी बहुत रोए, बहुत रोए। अल्लाह आज 14वां दिन है, ये लोग फिर आएंगे। अल्लाह तू बता देना, क्या बताऊं इनको। अल्लाह ने फरमाया, जवाब बताता हूँ, जवाब बताता हूँ, लेकिन मेरे नबी मैं क्यों नहीं बताया 14 दिन तक, उसका जवाब बाद में दूंगा, लेकिन आज मैं जवाब दे देता हूँ। चुनांचे अल्लाह ने जवाब दिया। क्या पहला सवाल था? अस्हाबे कहफ कौन थे? अल्लाह ने पूरी सूरत उतार दी। बोलो सुभान अल्लाह, पूरी सूरत उतारी, सूरतुल कहफ। बोलो सूरतुल, और उसमें अल्लाह ने बताया, नहनु नकुसु अलैका नबअहुम बिलहक इन्नहुम फितयतुन आमनु बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा। अल्लाह ने वो जितने असाबे कहफ थे सबकी कहानी बता दी। दूसरा सवाल क्या था? ज़ुल्करनैन अलेक्जेंडर बादशाह, अल्लाह ने वो भी जवाब दे दिया सूरह कहफ ही में। وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ ذِي الْقَرْنَيْنِ قُلْ سَأَتْلُو عَلَيْكُمْ مِنْهُ ذِكْرًا। अल्लाह ने पूरा रुकू उतारा जिसने ज़ुल्करनैन की हिस्ट्री को खोल दिया। तीसरा सवाल क्या था? रू अल्लाह ने सूरह बनी इसराइल उतारी, उसमें इसका जवाब दे दिया। وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا। अल्लाह तबारक व तआला ने असहाबे कहफ का भी जवाब दे दिया, ज़ुल्करनैन बादशाह का भी जवाब दे दिया, रूह का भी जवाब दे दिया। हमारे नबी ने खुशी खुशी कौन से दिन? 14वें 15वें दिन हमारे नबी ने जवाब दिया। पूरे इसमें शोर शोर हो गया, नबी सच्चे हैं, नबी सच्चे हैं। लेकिन फिर हमारे नबी रोए, अल्लाह 15 दिन? अल्लाह मैंने तो कहा था कल दूंगा। अल्लाह ने क्या फरमाया? मेरे नबी तुमने कहा था मैं कल जवाब दूंगा, तुमने इंशा अल्लाह नहीं कहा। अगर मेरा नाम ले लेते 24 घंटे में 24 मिनट से पहले जवाब आ जाता। और इसको भी अल्लाह ने कुरान में कहा कि मैंने डिले क्यों किया, कितने दिन तक डिले किया, क्यों किया? अल्लाह ने फरमाया, वला तकुलन लिशैइन इन्नी फाइल इन्नी फाइलुन ज़ालिका गदा इल्ला अन यशा अल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, मेरा महबूब आइंदा किसी को भी मत कहना कि मैं कल जवाब दूंगा, ये कहना इंशा अल्लाह जवाब दूंगा, फौरन अल्लाह की तरफ से जवाब आ जाएगा। तो मेरे दोस्तों हमारे नबी को भी याद दिलाए। कौन हम कौन होते भाई जो अल्लाह को छोड़ गए? चलो मेरे को लगता पहली बात समझ में आ गई, करेंगे इंशाल्लाह। नहीं बोलो ना, करेंगे इंशाल्लाह। मैं ज्यादा लंबी बात नहीं करता, दो ही बात में बात खत्म कर देता। पहली बात पक्की कर लो, बोलो ला इलाहा। कौन कौन तैयार है? बिल्कुल पक्का वादा करो, आज से दिल में डर होगा अल्लाह की ताकत के आगे कोई ताकत? सब मेरे साथ में बोलो, हम सब का पैदा करने वाला कौन? बोलो अल्लाह ही। हमें खिलाने वाला कौन? बोलो अल्लाह ही। हमें पिलाने वाला कौन? अल्लाह ही। अरे मुझे बोलने की ताकत देने वाला कौन? अल्लाह ही। आपको सुनने की ताकत देने वाला कौन? अल्लाह ही। सारी दुनिया का बनाने वाला, आसमानों जमीन का बनाने वाला, अर्शों फर्श का बनाने वाला, अरे जमीन को पानी पर बिछाने वाला, जमीन हिचकोले खाने लगे, बड़े बड़े पहाड़ों को लाने वाला, सब कुछ करने धरने वाला कौन है? पढ़ो ना मेरे साथ में, कुल हुवल्लाहु अल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम युलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। अल्लाह तबारक व तआला फरमा के मेरा नबी ऐलान कर दे, हम सब का अल्लाह अल्लाहु समद। किसी का मोहताज क्यों? मोहताज नहीं, लम यलिद वलम युलद, न जन्ना न जन्ना गया, वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाह कहता मेरी कसम मेरी तरह कोई भी नहीं है। तो हम सब का माबूद कौन? चलो एक बात पक्की होगी, दूसरी बात पे आते, बस दो बात पे बात खत्म करेंगे, दूसरी बात पे आ जाए। मेरा साथ दोगे इंशाल्लाह? मैंने घबराओ मत, साथ दोगे इंशाल्लाह? साथ में बोलो मुस्तफा का दामन। नहीं ऐसा बोलो बोलो, नहीं मैं कोई बम नहीं खोलूंगा, बोलो साथ में बोलो बोलो बोलो, मुस्तफा का दामन। बोलो दामन से, मुस्तफा का दामन। और बोलो हिम्मत से बोलो, हमारा मुस्तफा वो मुस्तफा जिससे हम मोहब्बत करते थे, करते हैं।
और जब तक जान में जान रहेगी मुस्तफा से मोहब्बत करते हैं, हम वो है, बोलो हम वो है जो तन मन धन सब कुर्बान कर देंगे। हजारों जाने होगी सब कुर्बान करेंगे, करोड़ों का माल होगा कुर्बान करेंगे, अरे हमारी इज्जत कुर्बान करेंगे, मगर हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी करे वो बर्दाश्त। बोलो हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी, सही मेरे दोस्तों, बोलो ना हमारे नबी से बढ़कर। एक बहुत प्यारी बात सुनाता हूँ, बोलो बहुत प्यारी बात सुनाता हूँ, सच बोलो हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी। 1,24,000 पैगंबर आए या 2,24,000 पैगंबर आए, मेरे प्यारों किताबें पढ़ो, हर नबी ने अपने जमाने में दुआ मांगी, हर नबी ने अपने जमाने में दुआ मांगी। क्या दुआ मांगी? अल्लाह ए अल्लाह काश मेरे को नबी न बनाया होता, अल्लाह काश मेरे को नबी न बनाया होता, आखिरी नबी मोहम्मद का उम्मती बना देता। अल्लाह ने बगैर मांगे हमको बना दिया। अरे बोलो ना, अल्लाह ने बगैर मांगे हमको उम्मती बना दिया। और कितने प्यारे नबी, बोलो कितने प्यारे। अल्लाह की कसम बोलो ना, हमारे नबी से बढ़कर। एक बात बोलो, मैं गुनेगार, मैं क्या बोलूं हमारे नबी के बारे में? आप क्या बोलेंगे हमारे नबी के बारे में? हम डायरेक्ट अल्लाह को पूछे, अल्लाह तू क्या कहता हमारे नबी के बारे में? सुनेंगे आप लोग, सुनेंगे इंशाल्लाह। किसको पूछे? एक एक जुमले से सुभान अल्लाह बोलना, बोलेंगे इंशाल्लाह। हमने अल्लाह तबारक व तआला से पूछा, अल्लाह तू बता मुस्तफा कैसा? बोलो सुभान अल्लाह। अल्लाह तू बता मुस्तफा कैसा? अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, मेरा मुस्तफा तू ऐसा मुस्तफा, तू कदम उठाएगा मैं सुन्नत बना दूंगा, तू कदम उठाएगा मैं सुन्नत बना दूंगा, तू बात करेगा मैं हदीस बना दूंगा, तू बात करेगा मैं हदीस बना दूंगा, तू अमल करेगा मैं शरीयत बना दूंगा, तू हाँ कहेगा, तू हाँ कहेगा मैं हलाल कर दूंगा, तू ना कहेगा मैं हराम कर दूंगा, तू जमीन पर बैठेगा जमीन को पत्ती अता करूंगा, तू खड़ा हो जाएगा आसमान को बुलंदी अता करूंगा, तू मुस्कुराएगा चांद को रोशनी अता करूंगा, तू गुस्से हो जाएगा जहन्नम को भड़का दूंगा, तू खुश हो जाएगा जन्नत जन्नत बना दूंगा। बोलो भाई हमारे नबी से बढ़कर कोई नबी? बल्कि मैं एक और जुमला कह रहा हूँ, बहुत प्यारा जुमला, अल्लाह और मोहम्मद, मोहम्मद खुदा नहीं हो सकते। बोलो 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 मेरे साथ में, बोलो मोहम्मद हमारा यकीन है, अकीदा है, मोहम्मद खुदा नहीं हो सकते, लेकिन खुदा से जुदा भी नहीं हो सकते। खुदा नहीं हो सकते लेकिन खुदा से जुदा भी। मैं आपको बताऊं मेरे दोस्तों, साथ में कहना अल्लाह गफूरुर रहीम, बोलो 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 बेशक अल्लाह गफूरुर रहीम, एक एक जुमले में बेशक बोलना, हमारा अल्लाह गफूरुर रहीम, अल्लाह गफूरुर रहीम, हमारा मुस्तफा रऊफुर रहीम, अल्लाह कादिर कदीर, मुस्तफा हमारे लिए सिराजे मुनीर, अल्लाह ला रैब है, बोलो अल्लाह ला रैब है, मुस्तफा बेऐब है, अल्लाह का खजीना बहुत बड़ा है, मुस्तफा का सीना बहुत बड़ा है, अल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन है, मुस्तफा रहमतुल लिल आलमीन है, अल्लाह राज वाला है, अल्लाह राज वाला है, मुस्तफा में राज वाला है, ला इलाहा इल्लल्लाह 12 हुरूफ है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह 12 हुरूफ है, ला इलाहा इल्लल्लाह कोई नुक्ता नहीं है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कोई नुक्ता नहीं है। अल्लाह बताना चाहता, मैं सबका महबूब बन गया, मुस्तफा सबका महबूब बन गया। बोलो ना मुस्तफा से बढ़कर कोई मुस्तफा? मोहब्बत करते हो ना? बोलो ना, शुरू में तो बोला करते थे, करते और करते करेंगे ना? मैंने बोला नबी से मोहब्बत करेंगे ना? हे मेरे प्यारो, ओहद मैदान, कौन सा मैदान? ओहद मैदान। आपको मालूम है 70 साहबा शहीद हो गए, इन्ना लिल्लाही वही इन्ना इलैहि राजिऊन। और अल्लाह के रसूल कितने प्यार से ओहद मैदान में सबको बुलाए,
क्या तश्कील, हमारे नबी ने तश्कील की, आज तश्कील करने वाले को गाली देते हैं। हाँ बेचारा तश्कील करने खड़ा होता है भाई, तीन दिन चिल्ला, चार महीना, हाँ बयान सुनेंगे, जहाँ तश्कील शुरू हुई ना उठ उठ के, हाँ और स्टाइल, उठने की भी स्टाइल है, ऐसा उठ के जावे तो कोई भी कुछ बोले ना, मेरे दोस्तों हमसे 40 दिन अल्लाह के रास्ते में नहीं निकल जाते, क्यों 40 दिन तक, और हमारा घर भी करने का है, दारू पीने का है। अब तो सुधरो मेरे प्यारों, सुधरो, इतने हालात के बाद तो सुधरो, क्या हालत हो गई इस वक्त हमारी, हाँ लास्ट कैटेगरी में भी हमारा नाम नहीं आता, इतने जलील और रुस्वा हो गए हम लोग, आज किसी को कोई कुछ बोल नहीं सकता। अब तो अल्लाह से ताल्लुक जोड़ो, और ये मत समझना कि हुकूमत ने हमारा कुछ बिगाड़ा, अल्लाह के घर में बैठ कर कहता हूँ कसम अल्लाह की हुकूमत से नहीं बिगाड़ा, किसी सुप्रीम कोर्ट ने हमारा नहीं बिगाड़ा, किसी हाई कोर्ट ने हमारा नहीं बिगाड़ा। नुकसान क्या है, हमने अल्लाह से ताल्लुक तोड़ा, अल्लाह ने गैरों के हवाले कर दिया। मेरे प्यारों, उहद मैदान में हमारे नबी बुलाए, अच्छा यहाँ 40 दिन की चिल्ले की जमात बनती है, उसमें ये होता है कि सर पे कफन बांध के चलना, वापस उलपाट नहीं आने वाला, कभी बोला मेरे साथ बोले ऐसा, बल्कि रिटर्न टिकट तुम्हारे हक में होती, होती कि नहीं होती। वहां हमारे नबी ने ऐलान किया सर पे कफन बांध के चलो उहद मैदान में जाना, तो एक साहबी दौड़ते दौड़ते आए, मतलब वापस नहीं आई है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया आया तो गाजी, आया तो गाजी, नहीं आया तो शहीद। तो कहने लगी लेकिन मैं उहद मैदान में आऊंगा तो मेरे को मिलेगा क्या? हमारे नबी ने कहा करीब आओ, करीब आए, कहा अल्लाह की कसम अल्लाह तुम्हारे सब गुनाहों को माफ कर देगा और ऐसी जन्नत देगा जिसकी चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर होगी। हमारे नबी ने इतना कहा, जिब्रील आए, कहा मेरे नबी आपका जवाब इतना पसंद आया, आपकी तश्कील इतनी पसंद आई, अल्लाह ने उसको कुरान की आयत बना दिया है। और आज भी कोई अल्लाह के रास्ते में जाएगा अल्लाह गुनाहों को, और अल्लाह ऐसी जन्नत देगा जिसकी चौड़ाई आसमान हो। 27वां पारा, बोलो कौन सा पारा? अल्लाह ने फरमाया साबिकु इला मगफिरतिन मिन रब्बिकुम व जन्नतिन अर्दुहा कअर्दिस समाई वल अर्द। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते आ जाओ उहद मैदान में, आ जाओ, आज जो आएगा गुनाह माफ होंगे, जन्नतें मिलेगी, चौड़ाई आसमान और जमीन के बराबर होगी। बताओ सहाबा आए तो नहीं आए, कितने सहाबा शहीद हुए? आपको मालूम है हमारी माँ हमसे जितनी मोहब्बत करती है, बहुत मोहब्बत करती है हमारी माँ हमसे, बहुत मोहब्बत करती है। हम कहीं बाहर जाइए ना, आप फोन करो बीवी को, मैं अफ्रीका में हूँ, इंग्लैंड में हूँ, वो बोलेगी ये चीज़ लेके आना, हाँ ये चीज़, ये चीज़, ये चीज़। माँ को फोन करो, माँ अफ्रीका में हो, क्या ला? रोते रोते कहेंगे कुछ नहीं था बेटा, तू खुद आ जाना। माँ बहुत मोहब्बत करती है हमसे, लेकिन कसम अल्लाह की माँ जितनी हमसे मोहब्बत करती उससे ज्यादा नबी अपने उम्मती से मोहब्बत करते हैं। सच बताओ ओहद मैदान के किनारे हमारे नबी बैठे हैं और हजरत बिलाल आए, आकर कहा अल्लाह के रसूल 70 साहबा के जनाजे रखे, कितने साहबा बताओ? माँ से ज्यादा मोहब्बत करने वाले हमारे नबी का दिल कितना टूटा होगा। हजरत बिलाल फरमा से ऐसा ऐसा रोना मैंने नबी का नहीं देखा, जो उहद के, आज हम लोग भी मदीना जाते हैं उहद मैदान, उहद पहाड़ के पास जाते हैं ना मेरे दोस्तों, उहद पहाड़ 18 किलोमीटर पर फैला, कितने 18 किलो, मालूम नहीं वो कौन सा कोना होगा जहाँ हमारे नबी बैठे थे और रो रहे थे, बहुत रोए, बहुत रोए। हजरत बिलाल ने कहा आओ ना, वो 70 जना से तैयार है, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु आए, 1, 2, 3, 4 सब जन। अच्छा कुछ जनाजे पे कफन का कपड़ा, कुछ जनाजे को कफन का कपड़ा नहीं मिला तो आधा कपड़ा है और आधी घास के जरिए से बदन को छुपा दिया है जनाजे। क्या दर्द हुआ होगा, कोई माँ को मालूम हो तेरे बेटे का बाहर जनाजा पड़ा है, बताओ माँ कितना चिंता, कितना रोती है। मेरे दोस्तों जब नबी को पता चला कि 70 सहाबा शहीद हो गए, आए सबसे पहले सहाबी के कफन को हटाया, चेहरे को देखा, बहुत रोए। फिर दूसरे सहाबी, उनका चेहरा भी देखा, तीसरे सहाबी, बोलो उनका चेहरा भी,
चौथे सहाबी का चेहरा खुलने जा रहे थे, अदर बिलाल ने यूं हाथ पकड़ लिया। हमारे नबी ने कहा क्या हुआ? अरे इनको नहीं देखना, आगे चले। हमारे नबी ने कहा मेरा उम्मती है, अरे माँ बोले ना मेरा बच्चा है। हमारे नबी तो और भी मोहब्बत करते, मेरा उम्मती है। पहला जनाजा देखा, दूसरा देखा, तीसरा देखा, चौथे को नहीं देखना, पांचवे को देखो। हमारे नबी ने कहा इनको क्यों नहीं देखना? अदर बिलाल ने रोते रोते कहा मत पूछो, आगे चला। हमारे नबी ने कहा नहीं, कौन है पहले बताओ? कहा ये अम्मार है। कौन? हजरत अम्मार। हमारे नबी को मालूम इनकी उम्र 25 साल। कितनी उम्र? पूरा नाम है हजरत अम्मार बिन जियाद। बोलो हजरत अम्मार बिन। हमारे नबी ने कहा मेरा अम्मार, मेरा अम्मार जो गलियों में घूमता था, मुझे सलाम करके मोहब्बत से पेश आता था, वो मेरा अम्मार। कहा वो अम्मार है। अल्लाह के रसूल ने कहा चेहरा क्यों नहीं? अल्लाह के रसूल चेहरा हो तो आप देखेंगे ना, चेहरा ही नहीं, सिर्फ हड्डियां और आंख, सिर्फ बाकी हड्डियां। यहां से लेके पेशानी से लेके पेट तक 80 तलवार के जख्म लगे हुए हैं, और कुछ तलवारें तो आर पार हो गई है, कुछ भी नहीं आना है, पहचान में भी नहीं आते क्या मान लेंगे। सिर्फ आंखें नजर आती और हड्डियां नजर आती, अल्लाह के रसूल मत देखे चले आते। अरे क्या पर देखे, हमारे नबी बैठ गए अपने मुबारक हाथ से, बोलो कफन का कपड़ा हटाया। अम्मार को देख के हमारे नबी रोने लगे। आपको मालूम है अम्मार जो थे ना, उनकी आंखें बंद थी। बोलो आंखें शहीद हो गए। बोलो भाई जब चेहरे पे हड्डी आई नहीं है, 80 तलवार के जख्म लगे, अल्लाह को कब के प्यारे हो गए, आंखें बंद थी। लेकिन हमारे नबी करीब गए और रोने लगे, और रोकर कहने लगे मेरा अम्मार, और मेरा अम्मार कितना मारा इन लोगों ने तुझे, मेरा अम्मार कितना मारा। हे उल्पाड़ वालों, अल्लाह की कसम अम्मार की आंखें बंद थी, उन्होंने अपनी आंखें खोल दी। अरे बोलो अम्मार ने अपनी आंखें, जब आंखें खोली तो सारे सहाबा जो खड़े थे ना कहने लगे अल्लाह के रसूल ये आंखें खोली है, अल्लाह के रसूल हमने देखा अम्मार ने आंखें खोली है, कुछ बोले नहीं है लेकिन आंखें खोली है। हमारे नबी ने फरमाया हाँ मैंने भी देखा, मेरे अम्मार ने आंखें खोली है, और इसलिए खोली है कि उनकी कोई तमन्ना रह गई जो दुनिया में पूरा करना चाहते थे वो पूरी, इसलिए आंखें खोली है। तो हमारे नबी करीब गए, अब करीब गए और ऐसे जैसे ये बैठे ना वैसे बैठ गए, और कहा अम्मार क्या तमन्ना रह गई? अम्मार बोलो ना क्या तमन्ना रह गई? तुमने अपनी आंखों को खोला, कोई उम्मीद रह गई, कोई तमन्ना रह गई, कोई आरजू रह गई, बताओ ना क्या तमन्ना रह गई? मेरे प्यारों सहाबा आज भी लिखते और कहते और किताबों में लिखा, अम्मार ने अपना सर उठाया, बोलो सुभान अल्लाह, और नबी बैठे थे ना नबी के पांव पर रख दिया, अपना सर नबी के पांव पर रख दिया, और फिर आंखों को बंद कर दिया, और जबान से हालांकि हड्डियां थी एक आवाज आई, काबा के पैदा करने वाले की कसम मैं तो कामयाब हो गया। तो सारे सहाबा कहने लगे इनकी तमन्ना तो मालूम ही नहीं हुई। मैं आप कहते थे इनकी कोई तमन्ना रह गई, तमन्ना तो कुछ मालूम ही नहीं हुई। हमारे नबी बहुत रोए, कब तमन्ना पूरी करके चला गया अम्मा? अम्मा तमन्ना पूरी करके चले गए, कब? कौन सी तमन्ना? का इनकी एक तमन्ना थी, जी आता नबी के कदमों पर, मरूंगा भी नबी के कदमों पर। देखो इनका चेहरा कहा है, इनका सर मुबारक कहा है, मेरे कदम पर। उन्होंने जबान से कुछ नहीं कहा लेकिन अपने सर को उठा के मेरे कदम पे रखकर बता दिया, मैं वो अम्मार नबी से मोहब्बत करने वाला जो जीता था नबी के कदम पर, मरा भी हूं तो नबी के कदम पर मरा। मेरे प्यारो, वो मोहब्बत करने वाले कयामत में हमको तो मिलेंगे ना, अम्मार मिलेंगे ना हमको कयामत में, हमको पूछेंगे ना मैंने तो मोहब्बत में ऐसी मोहब्बत की कि जिया था नबी के कदम पर मरा भी। हम लोग उसको क्या जवाब दें? हमारे से चेहरे पे दाढ़ी भी नहीं, दाढ़ी का अकाल पड़ा का है? बुद्धे बुद्धे, हाँ बुद्धे बुद्धे, क्यों बुद्धा सबसे हैंडसम दिखे? हाँ सही में बुद्धे बुद्धे, ऐसी पट्टी बनाएगा यूं निकाल कर, यो हो हो हो, बीवी बोलती तू बहुत खूबसूरत दिखता, शर्म नहीं आती? 50 साल हो गए, डायबिटीज प्रेशर, एक पाव कवर में लटकता, और कल संडे ना, कल हजाम की दुकान में एक बुढ़ा था,
आप लोग नाराज मत हो, सीधा मेरे को बोल दो, अगर गाड़ी नहीं रखने का और शरीयत में रखने का नहीं है तो मैं अभी निकालू। मैं काय को लेके घूम, मेरे को भी लोग चाचा चाचा बोलते, काय को लेके गाड़ी को, लेकिन मेरे को ईमान से जवाब दे दो, हमारे नबी के चेहरे पे दाढ़ी थी नहीं? नहीं आवाज नहीं आ रही थी? नहीं, जिनके चेहरे पे नहीं है वो बोलो, नबी के चेहरे पे दाढ़ी थी? अबू बकर के चेहरे पे नहीं, बोलो ना, अबू बकर के चेहरे पे थी? उमर, उस्मान, अली, हजरत हुसैन मैदान करबला शहीद होने वाले थी? गौस पाक, खाजा निजामुद्दीन, खाजा अमीर खुसरो, तो बहुत दूर काय को जाओ, सूरत में खाजा दाना रहमतुल्लाह के चेहरे पे दाढ़ी थी, अहमदाबाद में शाह आलम रहमतुल्लाह के चेहरे पे दाढ़ी थी, अहमदाबाद में कुतुब आलम रहमतुल्लाह उनके चेहरे पे दाढ़ी थी, ओलपाड़ के जवान के चेहरे पे नहीं दाढ़ी रखा? बोलो सुभान अल्लाह, बोलो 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 सुभान अल्लाह, नहीं रखा अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन एक बड़ा अजीब है, इसकी पट्टी बना क्यों, क्या है? मेरे को समझाओ ये क्या है, दाढ़ी रखा, ये देखो ये इसको कहते दाढ़ी, एक मुछ पकड़ो पकड़ो बोलो, अब हो गए तो पकड़े भैंसा वाली दाई भाई, कहिए ये बोलो ये दाढ़ी दाढ़ी हाँ, और एक के बिल्कुल दाढ़ी नहीं, जिसने रखा सुभान अल्लाह, नहीं रखा अस्तगफिरुल्लाह। लेकिन इसकी जो पट्टी बना था क्या है, मेरे को एक मिला एक पट्टी बनाने वाला, देखो कहता मौलाना चलेगा, मैंने कहा चलेगा, अब वो इंग्लैंड में था तो इंग्लिश में बोलता, मौलाना यू डोंट नो दिस ओके, मैंने कहा यू डोंट नो दिस इज ओके, एक मेरे को मिला मौलाना इमाम साहब, एक मेरे को मिला सब कार्टून मिला, मेरे को कहते दाढ़ी नहीं रखने का, अल्लाह को पसंद नहीं। मैंने कहा नाउज बिल्लाह, अल्लाह को पसंद नहीं है? कहा बच्चा पैदा होता है कहां दाढ़ी होती, अल्लाह जो बच्चा देता है उसकी कहां दाढ़ी होती है? अल्लाह को भी ऐसा ही चेहरा अच्छा लगता है ए बगैर दाढ़ी वाला, वरना अल्लाह को दाढ़ी पसंद होती तो बच्चा दाढ़ी में ना पैदा होता। मैंने कहा एक काम कर, तेरे सब दांत तोड़ दे, नहीं समझे भाई, जब दाढ़ी नहीं थी तो दाद भी कहां थी, दाढ़ी बाद में आई तो दाद भी बाद में, अगर दाढ़ी पसंद नहीं अल्लाह को तो अल्लाह को दाद भी पसंद नहीं। अब चुपचाप कहता ना मौना तुमको समझ में, अब क्या समझू भाई, भाई मैं तो इतना समझाओ कि कोई नहीं समझा होगा, इतना समझाओ कि पूरी दुनिया पे नजर डालो, सब मर्दों के चेहरे पे दाढ़ी ऑटोमेटिक आती है, बोलो मर्दों के चेहरे पे ऑटोमेटिक आई, औरतों को आवाज नहीं थी, औरतों को जिसको आवे वो आगे क्या बोलो, अभी मसला खड़ा हो जाएगा मेरे यहाँ, मत करो, ये दाढ़ी नहीं रखने वाला जो है ना, हाँ ये भी जबान से कुछ नहीं बोलता, उसका जमीर अंदर से कहता है मुझे गैरों का चेहरा पसंद है, मुझे बॉलीवुड वालों का चेहरा पसंद है, मुझे टीवी सीरियल वालों का चेहरा पसंद है, मुझे पिक्चर के हीरो का चेहरा पसंद है, नहीं पसंद है तो मदीने वाले का चेहरा नहीं पसंद। आखिरी बात बताता हूँ, फैसला आप लोग करना, दाढ़ी रखने का कि नहीं रखने का, बताओ आखिरी बात बता के बात खत्म करो, करेंगे अमल करेंगे? देखो बहुत पते की बात बताता हूँ, हाँ सिवाय रोने के कुछ नहीं है, बोलो सिवाय रोने के कुछ नहीं है। हमारे नबी की बेटी कौन, हमारी माँ बहने भी सुन रही होगी बराबर सुने, हजरत फातिमा बैठी सामने एक रोटी रखी, हजरत अली के सामने एक रोटी है, हजरत हसन के सामने एक रोटी है, हजरत हुसैन के सामने एक रोटी, अब मालूम है कितने दिन के बाद की रोटी होगी, खैर खा रहे, बोलो सब लोग खा रहे, हजरत फातिमा ने आधी रोटी खाई, कितनी खाई, और फिर मालूम नहीं सब आंसू आए, और वो आधी रोटी अपना जो दुपट्टा हो रही थी ना उसमें बांधना शुरू किया, तो हजरत अली सामने बैठे थे, कहा फातिमा आधी रोटी में पेट भर गया, आधी रोटी ये बांध रही दुपट्टे में, हजरत फातिमा ने रोते रोते कहा आप मेरे शोहर हैं, मुझे इजाजत दो अब्बा के पास जाना है। हाँ क्यों, कहा मैं तो रोटी खा रही हूँ, मालूम नहीं मेरे अब्बा को खाना मिला होगा कि नहीं मिला होगा। हजरत अली भी रोए, रोते रोते कहा पहले याद आता तो मैं भी रोटी पूरी न करता, कहा जाओ फातिमा जाओ,
हजरत फातिमा गई अपने अब्बा के घर का दरवाजा खटखटाया, हमारे नबी ने दरवाजा खोला, फातिमा को देखा तो मुस्कुराए और कहा आजा भाई, बाप और बेटी का मामला है ना, हमको अपनी बेटी से मोहब्बत है तो बाप मोहम्मद हो और बेटी फातिमा हो तो मोहब्बत का क्या आलम होगा। हमारे नबी ने दरवाजा खोला, जैसा जब फातिमा सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम, हमारे नबी ने कहा फातिमा दुपट्टे में क्या बांधा, फातिमा ने कहा एक रोटी थी अब्बा माफ करना अति खाने, भूख में ख्याल मिलेगा, फिर ख्याल आया आपने क्या खाया होगा नहीं खाया होगा, आधी रोटी आपके पास से लेकर आई हूँ। मेरे दोस्तों को क्या गली होगी, हमारे नबी बैठे फातिमा को गले लगाया और रोते रोते कहा बेटी अच्छा हुआ रोटी लेकर आई, आज चौथी सुबह है मेरे को खाने को कुछ नहीं मिला, सुबह रात आती चौथी सुबह खाने को। फिर हमारे नबी ने वो रोटी ली, खुद खाए, थोड़ी फातिमा को खिलाए, फिर खाए, फिर फातिमा को खिलाए, रोटी खत्म हो गई तो असर फातिमा ने अपना सर नबी की गोद में रखा। हर बेटी के बाप को मालूम होगा कि बेटी जब अपना सर बाप की गोद में रखे और रोते रोते कहती अब्बा कब तक ये मामला चले, कब तक आपके घर में खाना नहीं, मेरे शोहर अली के घर में खाना नहीं, मेरे बाप को बच्चा हुसैन के पास खाना नहीं, मेरे पास खाना नहीं, कब तक ये मामला चलेगा। हमारे नबी ने रोते रोते अपना हाथ फातिमा के बालों पर फेरा, कहा बेटी सबर कर ले, बेटी सबर कर ले, तेरा सबर मेरा सबर, अल्लाह मेरे गुनहगार उम्मती को माफ कर देगा, अल्लाह मेरे गुनहगार उम्मती को माफ दे, उम्मती मैं आप उम्मती है, बोलने को भी शर्म आती है कि हम अल्लाह के रसूल के उम्मती हैं, हमारा दिल गुनाहों से भरा हुआ मेरे प्यारों बहुत भरा हुआ। मैं बात खत्म कर रहा हूँ और आखिरी बात आपसे कहता हूँ मेरे दोस्तों, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुन, और पूरे मजमे से एक बात एक वाक्य सुना के बात खत्म का, और इसलिए वाक्य सुना का हो कि हमारा इस्लाम हमसे क्या चाहता है। दिलों को साफ करोगे इंशाअल्लाह किसी से लड़ाई हसद जलन, आज हमारा हाल ये किसी का अच्छा होता है तो हमको खराब लगता है और किसी का बुरा होता है तो घर में जाके खुशी मनाता है, किसी का घर में कलर होता हुआ देखा ना ये भाई को रात को नींद नहीं आती, किसी के घर के पास अच्छी गाड़ी देगी भैया पेकाठी लाओ, तू तेरे बाप के पास मांगने आया, अरे तेरे को गाड़ी अच्छी लगती ना जा मस्जिद में जा दो रकात नमाज पढ़ के अल्लाह उसको दस दे दे मेरे को भी एक दे दे, बोलो मांग सकते कि नहीं, लेकिन ना या तो मांगता मांगता नहीं सीधा दिल में सोचता कब मरे कब गिरे कब चले, बोलो होता कि नहीं होता। आज मैं आपको एक छोटा सा वाक्य लेकिन इस्लाम क्या चाहता है हमसे बोलो करेंगे इंशाअल्लाह, बस जल्दी जल्दी पांच मिनट में वाक्य बता दूं इंशाअल्लाह या दस मिनट में। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला का दरबार, बोलो किनका दरबार, साथ में बोलो ना किनका दरबार भरा है, हजरत उमर उमर रजी अल्लाह तआला का दरबार। तो आदमी को लाया गया, कितने को लाया गया दो, और एक आकर कहता है ये जो है ना दूसरा मेरे बाप को कत्ल किया है। हजरत उमर को कहता है अमीरुल मोमिनीन ये मेरे बाप का कत्ल करने वाला है इसको कत्ल कर दो। हजरत उमर ने उनको पूछा भाई इसके बाप को तूने मार डाला, हाँ क्यों मारा, कहा मैं उसको मना करता था कि मेरे खेत में मत आ मेरे खेत में मत आ, लेकिन मेरी बात नहीं सुना मैंने लेके पत्थर मारा। ओ चलो मतलब ये साबित हो गया कि इसने एक आदमी को, और इस्लाम का कानून है कत्ल का बदला या तो कत्ल या तो सामने वाला माफ कर दो। तो हजरत उमर ने कहा भाई माफ करे, नहीं माफी कैसी माफी, बाप को मार डाला हम भी मार डालेंगे इसको, अब बताओ इस्लाम में है कि नहीं कत्ल के बदले। अल्लाह ने फरमाया अन्न नफ्स बिन्नफ वलाइन बिलाइन वलअन्फ बिलअन्फ वलउज़्न बिलउज़्न वस्सिन्न बिस्सिन वलजुरूह क़िसास। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया जान के बदले। हजरत उमर तो अमीर मोमिनीन थे, ऐलान हो गया मार डालना कत्ल कर, वो आदमी क्या कहता मालूम, उमर अमीरुल मोमिनीन कत्ल करना है कत्ल करो, लेकिन इतनी बात है यहाँ मदीने में मेरे को कोई पहचानता नहीं है, और दूसरी बात मैं बहुत दूर से आया हूँ मेरे बीवी बच्चों को नहीं मालूम है, तुम मुझे कत्ल करोगे मेरे बीवी बच्चों को पता भी नहीं चलेगा, वो जमाने में मोबाइल थोड़ी था वो जमाने में अनाउंसमेंट थोड़ी था। हाँ उमर अमीरुल मोमिनीन कत्ल होना इस्लाम का कानून हो जाऊंगा, लेकिन कम से कम इतना टाइम तो दो बीवी को तो बोलते हैं
बच्चों को बोल दिया जरूरी घर का सामान तो उनको दे दिया, फिर आ जाऊंगा। हजरत उमर ने कहा 3 दिन का मौका देता हूँ, लेकिन पहले ये बताओ कि तुम नहीं आए तो भाग गए तो तुम्हारे बदले किसको मारू। इसको कहते हैं जमानत, इस्लाम में क्या बोलते हैं। तो सब खड़े हुए, बताओ पूरे मजमे में उनको कोई पहचान देता नहीं, ये किसी को पहचान देते। उमर अमीर उल्मोमिनीन ने किसी को नहीं पहचानता, इनमें से कोई भी मेरे को नहीं पहचानता, लेकिन उमर आप बताओ, आप अगर मेरी जगह पर होते और आपकी बीवी इससे दूर होती, आपके बच्चे इससे दूर होते, क्या आप बीवी बच्चे को बोलने नहीं जाते? और मैं वादा करता हूँ ना जैसे सतर हो जाऊंगा, लेकिन कम से कम मेरी बीवी बच्चों को तो पता चले। उमर ने कहा भरोसा नहीं करता, तुम भाग गए, कोई तो बताओ जो तुम्हारे बदले तैयार हो जाए। किसी को पहचान देते? एक सहाबी खड़े हो गए जिनका नाम है हजरत अबू जर। क्या नाम? कहा मैं, अगर ये नहीं आए मेरी गर्दन उड़ा देगा। हजरत उमर ने कहा ठीक है, लिख जो लिखना था लिख लिया। कहा जाओ चले जाओ। एक दिन, बोलो एक दिन, कितने दिन? 2। अच्छा, हजरत अबू जर को सारा मदीना मोहब्बत करते। तीसरे दिन मदीने के घरों में रोना शुरू हो गया, क्योंकि आज शाम तक अगर वो आदमी नहीं आता है तो इनके बाप के बदले में इनको कत्ल किया जाएगा। अबू आपको मालूम है हजरत उमर का दरबार शाम को भर गया, पूरा मदीना गचा जमा हो गया, क्योंकि सबको मालूम था आज अबू जर के गले पे छुरी चल गया। हजरत अबू जर भी आके खड़े हो गए और कहा उमर अमीरुल मोमिनीन 24 घंटे में थोड़ी देर बाकी है, अगर ना आए तलवार चला देना, किसी की मत सुनना, मेरी गर्दन उड़ा देना। थोड़ी देर बाकी थी, वो दौड़ता दौड़ता वो आदमी आए। अरे बोलो, दौड़ता दौड़ता वो आदमी आए और आकर कहा उमर अमीरुल मोमिनीन रुको रुको, अरे वो उनको मत मारना, नाम नहीं मालूम है, इनको मत मारना, ये मेरे को नहीं पहचान दे, मैं इनको नहीं पहचानता। जब वो आ गए ना तो हजरत उमर ने अबू जर को कहा तुम तो इनको पहचानते नहीं थे, तुमने इनकी जगह अपने आप को क्यों खड़ा किया? मैं हजरत अबू जर ने, हजरत अबू जर ने कहा अल्लाह की कसम मैं इसको नहीं पहचानता था, लेकिन अगर मैं नहीं खड़ा होता तो लोग कहते कि मोहम्मद के सहाबा में कोई अच्छा चाहने वाला ही नहीं है। लोग मेरे नबी पे इल्जाम डालते कि सारे मोहम्मद के चाहने वाले हैं, लेकिन कोई अच्छा चाहने वाला ही नहीं है। मैं अच्छा चाहने वाला मोहम्मद का बनने वाला था, इसलिए अपने आप को आके। तो हजरत उमर उनकी तरफ देखे, तुम क्यों आए, तुम भाग जाते हो, तुम तो बच गए थे। कहा मैं भाग जाता, जी चाहता था मैं भाग जाऊं, मेरी बीवी बच्चों ने भी कहा कि हम लोग भाग जाए, लेकिन ख्याल आया कल कोई कहेगा कि मोहम्मद के सहाबा में कोई धोखा देने वाला भी बनता था, मैं मेरे नबी को रुस्वा करना नहीं चाहता था, इसलिए बीवी बच्चों को समझा बुझा के मैं आ गया, ताकि कोई ये ना बोले कि मोहम्मद के उम्मतियों में कोई उम्मती धोखा भी देता है। तो वो जो सामने वाली पार्टी थी ना, वो रोते रोते आए, कहा हमने माफ कर दिया। हमने तो हजरत उमर ने कहा क्यों माफ कर दिया? कहा इसलिए माफ कर दिया ताकि मोहब्बत के सहाबा में वो भी लोग हैं जो बड़े बड़े कत्ल करने वालों को भी माफ कर दिया करते हैं। मेरे दोस्तों, ये है इस्लाम जिंदा, इसको कहते हैं इस्लाम जिंदा, जहां लोगों को अपने नबी की फिक्र है कि मेरे नबी के चाहने वालों में कोई अच्छा चाहने वाला भी है, मेरे नबी के चाहने वालों में कोई धोखा देने वाला नहीं है, मेरे नबी के चाहने वालों में माफ करने वाला भी है। वो इस्लाम था, वो जिंदा था। आज भी इस्लाम जिंदा है, मगर हम कमीने मुसलमान मुर्दा है, हम मुर्दा है, मुर्दा। ये मैं बयान करता हूँ, नमाज पढ़ो पढ़ो, हो जाएगी, पढ़ते हो जाएगी, बोलो तो हो जाएंगे पढ़ते ना। दो तरह के मुसलमान, एक सोया एक मोया, एक सोया एक मोया। सोया जो होगा ना वो अभी मेरा बयान सुनेगा, कहेगा नहीं कारी साहब बोले कल से पढ़ने का, अल्लाह का मुकाबला नहीं करने का, अल्लाह का आजाब आएगा पढ़ने का, अपने बीवी को भी बोलेगा नमाज पढ़ने का, अपने बच्चे को भी बोलेगा नमाज पढ़ने का। लेकिन माफ करो, कुछ मुसलमान बैठे होते मोया जिनका ईमान मर गया, और मरे हुए को कोई जिंदा नहीं कर सकता। हाँ, दुआ करो अल्लाह ईमान सोया रखे तो जाग जाएगा, मोया रखेगा तो मामला मौत के वक्त भी कलमा नसीब नहीं होगा। इसलिए बताओ भाई, कौन कौन नमाज पढ़ने को तैयार है? भाई मैं लंबी चौड़ी तस्वीर नहीं करता, नमाज पढ़ी नहीं, हाथ ऊपर करो, ऊपर करो, ऊपर करे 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 करे, बोलो इंशाअल्लाह, तेरे पूरा मजमा बोलेगा इंशाअल्लाह, कल की फजर बोलो इंशाअल्लाह, मौत की शाम बोलो इंशाअल्लाह, हमारी नमाज कज़ा। पक्का वादा आपका?
चला आमीन या रब्बल आलमीन वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप तमाम का शुक्रिया, दूर से आने वाले मेहमानों का शुक्रिया, हमारे मौलाना साजिद साहब, कारी हफीज साहब और भी हमारे बहुत सारे उलमा किराम यहाँ बैठे, मेरे साथ मौलाना उस्मान आते, वो बीमार है, दुआ करो अल्लाह उनको शिफा अता फरमाए। पर हमारे, मैं तो आपको सही बताऊँ, देखो हमारे नाजिक फरकान कहाँ से, दूर दूर से सूरत के उमरवाड़ा के इलाके से लोग उलपड़ बयान सुनने के लिए आए। मैं बहुत शुक्रिया अदा करूँगा हमारे रमीज भाई का और रमीज हमारे बेटे रमीज का और उनके अब्बा का कि उनकी दावत पर आज मैं उलपड़ पहुँचा। और सबसे बड़ा अगर मेरे को उलपड़ में दावत देने वाला मेरा जिगरी दोस्त सईद भाई बैठा है, बहुत मोहब्बत करता है, दुआ करो अल्लाह मोहब्बत में इस्तेकामत अता फरमाए। यही इसके प्यार मोहब्बत में उलपड़ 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 आ गया, कभी इसी के घर पर चाय पिए बगल जाऊंगा भी नहीं, मैं आराम से चाय वाय पीऊंगा इसके घर पर। वो मोहब्बत भाई अब नहीं खाऊंगा, ज्यादा नहीं खाऊंगा, कभी उलपड़ बुला दे भाई, भूल में बुला दे भाई। अल्लाह हम सब के जान माल में बरकत अता फरमाए। मेरे को दो ऐलान करने, फिर बात खत्म। एक ऐलान तो ये करना है कि मेरे प्यारे दोस्तों, मैं बहुत अच्छा कार्ड लाया और मुहर्रम के लिए तो बहुत अच्छा कार्ड है, सुनेंगे सब सुनेंगे इंशाअल्लाह। ये आपको मालूम है ना, हजरत हसन, बोलो कौन, यानी हजरत हुसैन के कौन भाई, हजरत हसन, उनके घर में खाने का प्रॉब्लम आ गया। बराबर हर आदमी के घर में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आता है। तो सो गए रात को, खाब में नाना जान को देखा। नाना जान कौन? अल्लाह के रसूल के पास था। पूछा नवासे क्या हुआ? कहा नाना जान बहुत भूखा हो, बीवी बच्चे भूखे, किसी से मांगते उन्हें भी शर्म आती है, क्या करूं मैं? हमारे नबी ने दुआ बताई, ए मेरे नवासे पढ़ ले, अल्लाह इतना देगा कभी किसी के सामने हाथ फैलाना। बस हजरत हसन नबी के नवाज से, और एक रिवाज में हजरत हुसैन वो भी नबी के नवाज से। बस घर वालों ने पढ़ा पढ़ा पढ़ा, अल्लाह इतना दिया इतना दिया इतना दिया कि एक लंबे जमाने के बाद सोए सोए तो खाब में फिर अल्लाह के रसोई। नाना जान नवाज से क्या हुआ? मेरे नाना जान क्या दुआ आपने बताई, अल्लाह ने बहुत दिया। हमारे नबी ने फरमाया मेरा नवासा अकेला नहीं, मेरा कोई भी उम्मती ये दुआ मांगेगा इतना दूंगा कि मोहताज बनेगा तो अल्लाह का बनेगा, बाकी किसी मखलूक का मोहताज नहीं बनेगा। तो दुआ चाहिए आपको, मैंने पढ़ेंगे आप लोग और मैं लेकर आया हूँ। कहा है रमीज का है, उनको मैंने दे दिया है, पूरे कार्ड का बंडल दे दिया है, अरबी में भी है गुजराती में भी है। दुआ कहाँ से ली है वो किताब का नाम भी है, लेकिन आप लोग जरूर पढ़ना, पढ़ोगे ना इंशाअल्लाह। और एक ऐलान और करना है, ये हमारा टीम और कोसंबा, अब तो देखते हैं टीम का फाटक आता है, फिर टीम चार रस्ता आता है कोसंबा, उसके बीच में छोटा सा गाँव, बोलो मोटी, सबको मालूम है तकरीबन 300 बच्चे पढ़ते हैं वहाँ पे, उलमा भी है, और वहाँ एक मस्जिद बन रही है। बनाने वाला कौन? मेरे को अभी भी याद है जब वो मस्जिद का हमने कुल्हाड़ी, क्योंकि वो मस्जिद पहले थी ऑटोमेटिक, अचानक नीचे से पानी बन गया और आर्किटेक्ट ने कहा ये कभी भी गिरेगी। अरे वहाँ तो बच्चे पढ़ते उलमा से, और 3-4 किलोमीटर तक कोई मस्जिद नहीं, उसी वक्त शहीद कर दिया गया मस्जिद को। आज उलपड़ वालों में आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, जब हमने कुल्हाड़ी मांगना शुरू किया था उस वक्त उलपड़ में आया था, उलपड़ वालों ने दिल खोल कर अता किया था। आज 80% मस्जिद बन चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह, और 700 आदमी नमाज पढ़े ऐसी बेहतरीन मस्जिद बनी है, क्योंकि 400 तो बच्चे हैं, 100 के करीब उलमा है, उसके बाद गाँव वाले हैं, फिर नेशनल हाईवे नंबर 8 पर है तो आने जाने वाले, फिर रमजान में सहदी का इंतजाम, तरावी का इंतजाम, जमात में आने जाने वालों का इंतजाम, जमात के रुकने का इंतजाम, सब माशाल्लाह अच्छे तरीके से तैयार हो रहा। 80% मस्जिद आपकी दुआ अल्लाह के करम से। अब उंगली कटा के शहीदों में नाम लिखाना, कितना टका बाकी है? तो जब शुरू उलपड़ वालों ने किया तो खत्म भी उलपड़ वाले ही करेंगे। मेरे को दिखता नहीं है वो गनी भाई का दुर्गनी नहीं आया है, नहीं आया, उसको बोल देना भाई तुझे शुरू में उसने दिया तो खत्म पे भी दे। सिराज भाई भी नहीं दिखता है, सब जमीन के धंधे में इतने मस्त हो गए भाई, ये जमीन का धंधा नहीं बड़ा चीज है, ये नशा है नशा। हाईवे की जमीन, रोड की जमीन, अंदर की जमीन, खेती की जमीन, एक बात बताओ पूरा तो नहीं मानेंगे ना, एक बेचारा जमीन का कारोबार ही करता था पूरा टाइम 24 घंटा जमीन ले, तू तो नहीं करते
हाँ मैं तो तेरे ऊपर ही फिट कर दूँ। हाँ वो पूरा की जमीन ले बेच ले बेच। अब उसकी शादी का टाइम आया तो किसी ने कहा भाई मैं लड़की देख के आया हूँ तेरे को पसंद आएगी, तो उसके दिमाग में तो क्या बैठा है तो बोलता है ये पहले पूछ ले नवी शरत पर थे कि जूनी शरत पर। तो बीच वाले को बड़ा गुस्सा आया कहा अरे वादे नवी हो ये जूनी हो तारो टाइटन भी कहा क्लियर थे। पर ये जमीन के कारोबार वालों को नशा चल जाता। देखो ना हमारे दो दो प्यारे दोस्त यहाँ उनको मेरी तरफ से पैगाम पहुंचा लो ये भी सुना ये बहुत जरूरी है नवी शरद की जूनी शरद पता कहा वो भी सुना देना और पैसे वसूल करके आना। ऐसे ही मैं खाली हाथ मत आना पर यहाँ भी रुमाल बिछा दूंगा रमेश बेटा यही बिछा देना। लोग आते जाएंगे मुलाकात करते जाएंगे ये रुमाल में डालते जाएंगे और मेरे को बोलते हुए कोई शर्म नहीं मैं घर में बैठा हूँ भाई थोड़े थोड़े मत डालना कितना डालू मैं जैसा साप सुन गया इतना इतना मैं बोलूँ उतना कितना डालना घिन के डालना इतना कर कैसा करोगे घिन के 500 1000 5000 लेकिन घिन के क्यों घिन के अल्लाह कहता है मेरा घर बनता हो घिन घिन के देना मैं इतना दूंगा तो घिन भी नहीं पाएगा। अल्लाह ने फरमाया मन जल्लजी युकरिदु अल्लाह कर्ज़न हसना फयुज़ाइफ़ लहू अज़ाबन कतीरा। अल्लाह फरमाता मेरे रास्ते में कर्जा दे दे जिन जिन के दे दे मैं इतना दूंगा। बोलो हाँ फिर लोग तुमको बोलेंगे वो जमीन तेरी है। हाँ मेरी है वो दुकान अरे मेरे को तो मालूम है दुकान मेरी है तो ऊपर से आवाज आएगी तूने मेरे घर में घिन के दिया था हमने इतना दिया कि तू घिन भी नहीं पाएगा। और हमारे नबी ने फरमाया अल्लाह का घर बने दे दे उसके बदले में अल्लाह जन्नत में महल अता कर देगा। तो किसको किसको जन्नत का माल चाहिए कितना दोगे मैं नहीं पूछता जन्नत का माल चाहिए ना आपको माशाल्लाह। तो यहाँ रुमाल बिछा होगा मुलाकात करो दो और जाओ और हमारी माँ बहने इकट्ठा बैठी अलग अलग बैठी अलग अलग बैठी तो खैर माँ बहनें जहाँ भी बैठी हो जो भी दिल में आए वो ताउन करे अल्लाह ताला दोनों जहाँ में आपको बेहतरीन बदला अता फरमाए। ये मत देखो कि क्या देना है ये देखो कि अल्लाह के घर में देना है और अल्लाह के घर में दिया हुआ कभी खाली हाथ वापस नहीं जाएगा। चलो भाई रमीश बेटे और मौलाना इमाम सब क्या नाम मौलाना सही वाक्य आपने ऐसा पढ़ा कि मैं तो चेहरा ही देखता रह गया। चल्ला कभी पढ़ भी इतना अच्छा पढ़ने वाले मेरे दोस्तों ऐसे कारियों को और ऐसे इमाम को मैं देखता हूँ ना इनको हजारों ओलपाड़ मिलेंगे लेकिन ओलपाड़ को इतना अच्छा कारी और इतना अच्छा मौलाना नहीं मिले। अल्लाह उलमा की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। तो भाई इमाम साहब ये लाइट बंद करवा दे दो मिनट हम अल्लाह का जिक्र करेंगे दो मिनट दरूद पढ़ेंगे उसके बाद दुआ होगी उसके बाद मुलाकात करोगे ना मुलाकात। अच्छा जिनको मस्जिद में नहीं देना वो भी मुलाकात तो करना भाई ऐसे पीछे मुड़ के चले मत जाना। आप ये सोचो ये गुनहगार हाथ है मेरा इससे आपका मुबारक हाथ लगेगा ना अल्लाह मेरे हाथ को भी मुबारक बना देगा। तो भाई सब मुलाकात तो करेंगे ना इंशाअल्लाह। चलो गर्दन झुका दो गर्दन झुका दो भाई ये दो ऐलान करने कौन सूरत में कोई हाजी उस्मान बीमार है दुआ करे अल्लाह उनको शिफा अता फरमाए। और मैं आपको एक बड़ी खुशखबरी देता हूँ कि 15 सितंबर, 16 सितंबर, 17 सितंबर 3 दिन जापा बाजार में मुहर्रम के उन्वान पर बयान है 3 बड़े बड़े बयान होने वाले 15, 16 और 17 जिसमें अल्लामा रफीक साहब का भी बयान होगा इंशाअल्लाह और तारी उसामा का भी बयान होगा इंशाअल्लाह पर मैं नालायक भी वहाँ पे रहूँगा इंशाअल्लाह। तो याद रखें 15, 16, 17 तीन दिन मुहर्रम में ये झापा बाजार की मस्जिद में वहाँ पे बयानात होंगे। अल्लाह सबको शरीक होने की तौफीक अता फरमाए। सब गर्दन झुका दे और शुरू करें Allah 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 Allah
सब दरूद पाक पढ़ेंगे, मेरी जुबान पर मोहम्मद, आपकी जुबान पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। शुरू करें, वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिना मुहम्मद व शफीइना मुहम्मद व सनदिना मुहम्मद व मौलाना मुहम्मद हामीम मुहम्मद अल-मुर्तज़ा मुहम्मद अल-मुज्तबा मुहम्मद अल-मुस्तफा मुहम्मद कलीम الله محمد حبيب الله محمد صفي الله محمد نجي الله محمد البشير محمد النذير محمد السراج محمد المنير محمد الداعي محمد العامل محمد الناهي محمد المقتصد محمد الحسيب محمد الرؤوف محمد الرحيم محمد المزمل محمد المدثر محمد طه محمد ياسين محمد بولو صلى الله عليه وسلم سبحانك وتعالى اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللہ ہمارے گناہ کو معاف کرو اللہ, بہت بڑے گنہگار ہیں اللہ, ہم گنہگار ہیں, خطا کار ہیں, مجرم ہیں, پاپی ہیں, لیکن اللہ مہینہ بہت پیارا ہے, قربانی کا مہینہ ہے, یہی مہینہ ہے جس میں حضرت ابراہیم نے اپنے بیٹے کے گلے پہ چھری رکھی تھی, یہی مہینہ حج کا مہینہ ہے. اے اللہ, بہت سے لوگ, ماں بہنیں بیٹیاں حج میں گئی, اللہ سب کے حج کو قبول فرماتے ہیں. اللہ, ہم بد نصیب تھے جو نہ جا سکے, اس لیے کہ اللہ وہاں کوئی جاتا نہیں ہے, بلائے جاتے ہیں, ہمیں نہیں بلایا گیا کیونکہ پاؤں بہت گنہگار ہے. گنہگار پاؤں مکے کی زمین پہ کیسے لگے, یہ گنہگار تلوے مدینے کی مزلی پہ کیسے جائیں گے, بہت گنہگار ہے. اللہ, اے اللہ, اللہ ہمیں بار بار وہاں کی حاضری عطا فرما دے. اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما. مہینہ بہت مبارک ہے اللہ, بس ایک ایک پکار ہے اللہ, ہم فقیروں کی ایک درخواست ہے اللہ, تو راضی ہو جا. اللہ, آسمان اور زمین کا تیور بتاتا ہے, تو ہم سے ناراض ہو گیا. یہ بارش کا آنا جانا بتاتا ہے, تو ہم سے ناراض ہو گیا. یہ گرمی ٹھنڈی کا موسم بتاتا ہے کہ تو ہم سے ناراض ہو گیا ہے. اللہ, یہ آسمان میں کیا طاقت کے وہ برسے ہیں, زمین میں کیا طاقت کے وہ گرم ہوئے ہیں, بارش میں کیا طاقت کے وہ اپنا پانی بہائے. لیکن اللہ, یہ جو کیرلا میں ہوا, ہماچل میں ہوا, سیدھی بات ہے اللہ, تو روٹ گیا ہے, تو روٹ گیا اللہ, تو روٹ گیا ہے. تو نے ہم سے چہرہ پھیر دیا ہے اللہ, تو ہم سے ناراض ہو گیا. اللہ, کتنی عورتیں بیوہ ہو گئے,
कितने बच्चे गरीब हो गए, कितने गांव जमीन पे खत्म हो गए अल्लाह। अल्लाह जो जो करोड़ों अब्बाजो पति थे रोटी रोटी के वास्ते तड़पने लगे, अल्लाह उनके पास ओढ़ने के लिए ब्लैंकेट नहीं अल्लाह, पहनने के लिए कपड़े नहीं अल्लाह, अल्लाह ये क्या है अल्लाह, अल्लाह क्या है, तेरा रूठना नहीं तो क्या है अल्लाह, ए अल्लाह मत रूठ जा अल्लाह, हम तो बहुत गुनहगार है अल्लाह, मत रूठ जा अल्लाह, हम इकरार करते अल्लाह, हम ना गंदे सही मगर तेरे ही बंदे हैं अल्लाह, सच अल्लाह भैया सच कहाँ जाएंगे हम लोग, कहाँ जाएंगे, किसके पास हमारा कौन है अल्लाह, हमने पूरी दुनिया को देखा सबने ठोकर मारी अल्लाह, तेरे सिवा हमारा कोई नहीं अल्लाह, तू भी छोड़ देगा तो हम कैसे बेसहारा हो जाएंगे अल्लाह, ए अल्लाह अल्लाह तेरे सहारे के सिवा कोई सहारा नहीं अल्लाह, तेरी मदद के सिवा कोई मदद नहीं अल्लाह, रहम फरमा दे, हम गुनहगार है बेशक गुनहगार है, बहुत गुनहगार है अल्लाह, आंखों से बहुत गुना की, जबानों से की, कान हाथ पाँव से की, तू अलग बात है कि तू गुनाह छुपा देता है अल्लाह, अल्लाह वो अलग बात है तू गुनाह छुपा देता अल्लाह, वरना हमने पाप करने में कोई कमी नहीं छोड़ी है अल्लाह, ए अल्लाह तू बहुत अच्छा अल्लाह, बहुत अच्छा अल्लाह, कितने गुनाह देखता मगर भूखा नहीं सुलाता है, प्यासा नहीं तड़पाता है, बदन से कपड़े नहीं छीनता है, बस अल्लाह आगे पूरा मजमा तौबा करने बैठा है अल्लाह, हम सब तेरे सामने तौबा करने आए अल्लाह, भिखारी की तरह भीख मांगने आए अल्लाह, जैसा छोटा बच्चा कैसे माँ के दामन को पकड़ लेता है, छोटा बच्चा कैसे बाप के सामने जिद करता है अल्लाह, वो बाप का दिल नरम हो जाता है, माँ का दिल नरम हो जाता है, तू तो माँ से 99 दर्जे ज्यादा मोहब्बत करता है ना अल्लाह, अल्लाह तू रहम फरमा दे अल्लाह, हम सब के गुनाहों को माफ फरमा दे ये अल्लाह, ये मजमे में जो लोग बैठे हैं ना, बहुत लोग बहुत परेशान है, वो अपनी परेशानी किसी को बता भी नहीं सकते, अपना दुख किसी को नहीं बता सकते, बहुत परेशान है, बहुत परेशान है अल्लाह, अल्लाह तेरे सिवा कौन है अल्लाह, सबकी परेशानियों को दूर फरमा दे, सबकी परेशानियों को दूर फरमा दे, सबके गमों को खुशी में बदल दे, सबके सैयाद को हसनात में बदल दे अल्लाह, सबकी रोजी में बरकत अता फरमा अल्लाह, कितने लोग रोजी के लिए परेशान है अल्लाह, ऐसा लगता है जैसे रोजी का दरवाजा तूने बंद कर दिया अल्लाह, कि अल्लाह अल्लाह तेरे सिवा कोई रोजी देने वाला नहीं अल्लाह, तूने खुद कुरान करीम में फरमाया जिसकी चाह रोजी को बढ़ा दिया, जिसकी चाह रोजी को घटा दिया, अल्लाह घटा के हमारा इम्तिहान मत ले अल्लाह, हम इम्तिहान के लायक नहीं अल्लाह, हम इम्तिहान के लायक नहीं अल्लाह, बे हिसाब हलाल बरकत वाली रोजी आता फरमा दे कि अल्लाह, जो कर्जे में डूबे हैं गैर से कर्जे अदा फरमा दे, जो बे औलाद है उनका औलाद अदा फरमा दे, कि अल्लाह जो गैर शादी शुदा है उनके अच्छे अच्छे रिश्ते अदा फरमा दे, जो शादी शुदा है कि अल्लाह मियाँ बीवी में मोहब्बत और उल्फत अदा फरमा दे, हमारे बच्चों को हाफिज कामिल बना दे, आलिम बाअमल बना दे, दीन का दाई बना दे, माँ बाप के लिए आंखों की ठंडक बना दे, दीनी दुनियावी दोनों उलूम से मालामाल फरमा दे, फिलहाल आलमीन एक दुआ मांग रहे अल्लाह, जो भी बयान में कहते हैं सुनते अल्लाह, सच बात कहना नहीं आता अल्लाह, बहुत गुनहगार जबानी अल्लाह, कहना नहीं आता अल्लाह, न कहने का अंदाज है न सुनने की अल्लाह ताकत है, कि अल्लाह जो भी कहा सबको नमाजी बना दे अल्लाह, अल्लाह हमारे कहने से कुछ नहीं होता अल्लाह, तू नमाजी बना दे अल्लाह, ये पूरे उलपाड़ को नमाजी बना दे अल्लाह, ये अल्लाह पूरे इलाके को नमाजी बना दे अल्लाह, तेरे लिए क्या मुश्किल है, दुनिया के हर कलमे वाले को नमाजी बना दे, और पूरे हिंदुस्तान में अमन चैन सुकून अता फरमा दे, हासिदों के हसद से बचा दे, फितनों के फितने से बचा ले, शरीरों की शरारतों से बचा ले, धोखा देने वालों के धोखे से बचा ले, शैतान और नफ्स के धोखे से बचा ले, अल्लाह एहसान कामिल अता फरमा दे, ईमान कामिल अता फरमा दे, तमाम मशाइखीन किराम की उम्र में बरकत दे दे अल्लाह, मेरे शेख कामिल बहुत प्यारे शेख है अल्लाह, मेरे शेख बहुत प्यारे अल्लाह, बहुत मोहब्बत करते अल्लाह, अल्लाह अल्लाह उनके फैज को आम ताम जारी सारी फरमा दे, फिलहाल आलमीन जो बीमार है उनको शिफा दे दे, मरहूमिन मरहूमा की करवट करवट मगफिरत फरमा दे, और अल्लाह एक आखिरी दुआ मांग रहे अल्लाह, हमारे माँ बाप की उम्र में बरकत दे अल्लाह, अल्लाह 11 महीने हो गए मेरी माँ बिस्तर पर है अल्लाह, 11 महीने हो गए अल्लाह, बेचारी ना कुछ समझती है ना कुछ बोलती है अल्लाह, सिर्फ देखती रहती है अल्लाह, अल्लाह हमारे माँ बाप की उम्र में बरकत दे दे, तंदुरुस्ती दे दे, सेहत दे दे, शिफा दे दे, जिनके अम्मा अब्बा दुनिया छोड़ के चले गए वो तो जाने वाले कोई मालूम है कि माँ को दफन कैसे करता है, बाप के ऊपर मिट्टी कैसे डालता है, बाप का जनाजा कैसे उठाता है, अल्लाह वो माँ थी
जब घर में हंसती थी तो घर बाप हो जाता था। वो बाप एक मरतबा कंधे में हाथ रखे सारी थकन दूर हो जाती अल्लाह, सारी तकलीफ दूर हो जाती अल्लाह। कैसे कैसे बाप को दफन किया होगा, कैसे बाप का जनाजा उठाया होगा। ईद की नमाज पढ़े, माँ की कब्र पे फातिया पढ़े, बाप की कब्र पे फातिया पढ़े, घर में आके दीवार की तरफ मुंह करके रोए, मेरी माँ कहाँ चली गई, मेरी माँ मेरा अब्बा कहाँ चले गए। अल्लाह उनकी कब्र को नूर से भर दे, अल्लाह उनकी कब्र को रहमतों से भर दे, अल्लाह उनकी कब्र को जन्नत का बाग बना दे, अल्लाह उनकी कब्र में जन्नत की नेमतें लुटा दे। जो मांगा वो भी दे दे, रह गया वो भी आता फरमा दे। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी भलाई मांगी आता फरमा, जितने शुरू से पनाह मांगी हिफाजत फरमा दे। ان الله وملائكته يصلون على النبي ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين امين يا رب العالمين برحمتك.